So very good afternoon to all of you. So now we are going to start with the technical session 2, and I am hoping that you all have filled the feedback form for your first session. So it is my privilege to introduce Dr. Manjinder Kaur Saini. Dr. Manjinder Kaur Saini is presently rendering her services as an assistant professor in teaching of English at Jasdev Singh Sandhu College of Education, Kauli, Patiala, and she has teaching experience of 14 years. She has done PhD in education from Punjabi University, Patiala, and her area of research includes English language, reading comprehension, language anxiety, and language learning strategies. She did her M.Ed and M.B. English from Punjab University, Chandigarh. She acted as a judge in competitions of literary activities like debate, elocution, poem recitation, etc. in different schools, and have also previously delivered number of lectures as resource person in-service training programs of government school teachers. She has attended various seminars, workshops, faculty development programs, and presented several papers in various national and international conferences. She has many research publications to her credit. She has also attended master trainers programs conducted by British Council in 2009 under Project English, undertaken by Department of Higher Education, Government of Punjab. I welcome you, ma'am, and I request you to kindly start your presentation and enlighten with your knowledge. Thank you very much. Thank you very much, sir, for such a nice introduction. And first of all, I would take this opportunity to thank the organizing committee for giving me this opportunity to interact with such learned community, our teaching community, in such a huge number, especially. So, a very good afternoon to all the participants. मैं अपने आप नूं बहुत ही खुशनसीब समझदी हाँ। अज मैनूं बहुत खुशी हो रही है थोड़े नाल इंटरैक्ट करते हुए इस ऑनलाइन प्रोग्राम राही, क्योंकि मैं खुद एक टीचर एजुकेटर हाँ और तुसीं सारे भी जिहड़े हो टीचिंग कम्यूनिटी दा पार्ट हो, यू आर ट्रेनिंग स्टूडेंट्स, यू आर ट्रेनर्स, सो इट्स अ वंडरफुल ऑपरचुनिटी फॉर अस टू कम अ कॉमन प्लेटफॉर्म इन दिस कोविड-19 सिनेरियो, जिथे फिजिकल गैदरिंग्स हले नहीं पॉसिबल हो पा रही हैं या इन्ने लार्ज नंबर विच तां वैसे ही नहीं हो पा रही हैं। सो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म राही असीं इन्ने लोग एक दूजे नाल जुड़े हैं। सो आई वेलकम ऑल ऑफ यू एंड आई थैंक यू फॉर जॉइनिंग दिस प्रोग्राम। एंड विदाउट वेस्टिंग मच टाइम, आई वुड लाइक टू स्टार्ट माई प्रेजेंटेशन। एंड आई हैव ऑलरेडी शेयर्ड माई स्क्रीन विद यू। ऑलराइट, ओके। So today's topic is related to soft skills. पहले डॉक्टर शालू जिंदल भी इस बारे थोड़े नाल गल कर चुके हैं। वैसे सॉफ्ट स्किल्स जिहड़े है असी कहिए कि एजुकेशन दे फील्ड विच बहुत घट समय तो असी सुन रहे हैं, बट अदरवाइज होर एरियाज दे विच लाइक इन द कॉरपोरेट सैक्टर या असी कह दिए MNCs दे विच या हॉस्पिटैलिटी होटल इंडस्ट्री दे विच एक काफ़ी टाइम तो चल रहे हैं। बट आई एम ग्लैड दैट फाइनली इन एजुकेशन ऑल्सो सॉफ्ट स्किल्स की गल जी होने लग गई है, क्योंकि सॉफ्ट स्किल्स जोड़े हैं ये साढ़े सारे के विच ही होंगे हैं, लाइक इन आर स्टूडेंट्स, इन इन टीचर्स, एवरीबडी। बट वी नीड टू बी अवेयर, सानू अवेयरनेस चाहिए है और सानू इन रिफाइन करने की लड़ पैंती है। सो असी उस बारे गल करा। मेरी प्रेजेंटेशन 3 पोर्शन डिवाइडेड है। आई विल टॉक अबाउट बिट ऑफ इंट्रोडक्शन ऑफ सॉफ्ट स्किल्स, देन इज द इंपॉर्टेंस, दैन बॉडी पॉस्चर एंड कॉन्फिडेंस, then personality development. So I'll start with a study of Harvard University, jisne ek study research study conduct kiti si ki ek human being nu ya individuals di success de layi kehde factor jehde ne oh zaruri hain. So this study was undertaken and different factors, bahut sare alag alag factors jehde oh study kite gaye ki oh intelligence hai, ki oh good education hai, ki oh अच्छे मार्क्स हैं, असी एजुकेशन अच्छी ले रहे हैं बट हो सकता है अच्छे मार्क्स ना आ रहे हों, कि एक इंसान जिहड़ा है अपनी जिंदगी दे विच ज़्यादा पैसा कमा सकता है या ज़्यादा सक्सेसफुल हो सकता है, उसके पिछे गुड ग्रेड्स होंगे हैं,
कि फैमिली बैकग्राउंड मैटर करती है कि हेरिडिटी फैक्टर्स या हार्डवर्क, बहुत सारे डिफरेंट फैक्टर्स जेडे ने वो स्टडी किए गए. बट वॉट वॉज द रिजल्ट, वट दे फाउंड, दे फाउंड इना चो कोई भी चीज़ नहीं है जेडी वो सक्सेस का मंत्र नहीं है. सो वट दे फाउंड वॉज उन्होंने जिड़िया चीज़ा सामने निकल के आई कि केड़ी केड़ी चीज़ा जरूरी है एक ह्यूमन बीइंग दे सक्सेसफुल होने के, उन्होंने जैसे एक टर्म के सम अप करना हो सॉफ्ट स्किल्स. सो सॉफ्ट स्किल्स की उन्होंने जी कंकलूजन दी अपनी स्टडी की, वो ये कि जेडे टेक्निकल स्किल्स हैं ह्यूमन बीइंग्स, असी सारे टेक्निकल स्किल्स नाल डील करते हैं, देयर इज सम और दी अदर टेक्निक या स्किल्स होंगे ने जो साड़ी जॉब साड़ी प्रोफेशन के जेडे काम आते हैं. सो टेक्निकल स्किल्स जी सिर्फ 15% कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं साड़ी सक्सैस के, बट 85% मैक्सिमम परसेंटेज जी है वो किस चीज़ पर डिपेंड करती है कि असी सॉफ्ट स्किल्स अपनी लाइफ के प्रैक्टाइज करते हैं, साडे सॉफ्ट स्किल्स से डिपेंडेंट होंगे है कि असी अपनी लाइफ च किन्ने सक्सैसफुल होवोंगे. लैट अस टेक अ लुक एट दिस इंडियन एक्सप्रैस न्यूज़, लास्ट मंथ की न्यूज़ है September 30th, एंड द हेडलाइन वॉज policing during the pandemic has underscored the need for soft skills. So tusi google kar sakde ho, bahut lambi news si, but eh jehda is presentation de naal relevant extract siga, I will just go to that. So this was the line that police training focuses disproportionately on the public order with heavy emphasis on hard skills. Hun dekho eh hard skills aur soft skills di gal jehdi hai oh news de vich ho rahi hai, पुलिस जेडे डिपार्टमेंट है उन्होंने रिलेटेड हो रही है. असी बहुत सारे डिफरेंट रोल्स देखे ड्यूरिंग ए जेडे पेंडेमिक जेड़ा होया अपना COVID-19 लॉकडाउन होया, उस लॉकडाउन के दौरान पुलिस के असी डिफरेंट रोल्स देखे जेडे असी पहला शायद नहीं देखे सी. पुलिस कर्मी साढ़े जेडे असी राशन वंडते देखे, असी डेमोन्स्ट्रेशन हैंड वॉश किवें करना है, कोरोना वायरस तो किवें बचना है, अवेयरनेस देंदे हुए सारा कुछ देखा. बट जेडे पहला जी ट्रेनिंग है उन्होंने ज़्यादातर फोकस किसते की जाती सी हार्ड स्किल्स से, कि असी हथियार किवें यूज़ करने हैं, असी क्राइम नू किवें कंट्रोल करना है, असी कॉम्बैट स्किल्स एक सामना किवें करना है जे कोई साढ़े सामने इदा की सिचुएशन आ जाए, क्राउड कंट्रोल ड्रिल्स, क्राउड नू कंट्रोल करन दी उन्होंने ट्रेनिंग दी जाती सी कि लाठी चार्ज करना है या आंसू गैस छड़नी है की करना है. ऑल दीज वर द टेक्निकल स्किल्स कह लो या इस जॉब के लिए हार्ड स्किल्स जेड़े वो ये सी. बट इस पेंडेमिक दे विच ए एम्फसिस सॉफ्ट स्किल्स से किया जा रहा है कि जेडे पुलिस के असी डिफरेंट रोल्स देखने मिले वो सॉफ्ट स्किल्स भी इंपॉर्टेंट सी. एने मतलब टोटल लॉकडाउन के लोगों को कन्विंस करना, लोगों को अवेयर करना, लोगों को समझाना, उन्होंने कम्यूनीकेट करना, लोगों के नाल कोआर्डिनेट करना, ये सारिया चीज़ा जीडिया ने सॉफ्ट स्किल्स हैं. सो इस पेंडेमिक ने सॉफ्ट स्किल्स पर बहुत ज़्यादा एम्फेसिस दिता है इस डिपार्टमेंट के. सो वी हैव कम अप विद टू टर्म्स, हार्ड स्किल्स एंड सॉफ्ट स्किल्स. सो पहला असं गल करते हैं हार्ड स्किल्स की होंगे हैं. ये हर इंसान की टेक्निकल एबिलिटी होंगी है किसी भी काम नूं करन दे लई. यू ऑल डील विद डिफरेंट ट्रेड्स, तुसी एग्रीकल्चर नाल डील करते हो, तुसी कारपेंट्री नाल डील करते हो, प्लंबिंग है, ब्यूटी एंड वेलनेस है, देयर आर सो मैनी कोर्सेज, उदे च टेक्निकल एबिलिटीज चाहिए हैं, राइट. सो ए एक तो ये हो गए हार्ड स्किल्स जेड़े हैं, दीज आर टीचेबल, ये सिखाए जा सकते हैं, पढ़ाए जा सकते हैं, स्किल सैट्स डिवेलप किए जा सकते हैं. इन्हों स्पेशली कदों डिलीवर किया जाता या दसिया जाता या सिखाया जाता है, स्पेशली ट्रेनिंग प्रोग्राम के एविएशन के पायलट्स ने थियोरी भी पढ़नी है, बट उन्होंने उन्होंने ट्रेनिंग प्रॉपर जी है वो जहाज उड़ान की जी ट्रेनिंग है वो चीज़ सिखाई जा रही है. ये हार्ड स्किल है, ये उन्होंने जो पायलट बनना है जो किसी ने तो उस इंसान हार्ड स्किल्स ये वाले आने ही चाहिए ने. थ्योरी के नाल ये चीज़ा प्रैक्टिकली उन्होंने स्किल्स डिवेलप होने चाहिए. सो दीज स्किल्स जो हार्ड स्किल्स ने दीज आर लर्नड फॉर अ पर्टिकुलर जॉब. तुसी किसी भी जॉब के लिए जेडे स्किल्स सीखते हो बेसिकली हार्ड स्किल होंगे और इन्हों मेजर करना बहुत ईजी है, राइट. जे मैं कह कि मैं कंप्यूटर टाइपिंग मेरी बहुत अच्छी है तो मैं ऑन द स्पॉट जे कोई जे मैं कितने जॉब ले जा रही हूँ तो मैं कहा जाएगा तुम जी तुम्हें एक मिनट का टाइम दें टाइपिंग करके दिखाओ कि किन्ने वर्ड्स एक मिनट टाइप कर सकते हो. इट कैन ईजीली बी मेजर्ड, है ना. कोई किसी ने कोई इंस्ट्रक्शन का किसी ने कोई टेस्ट देना ऑन द स्पॉट किक करके दसया जा सकता है, या असी सर्टिफिकेट दिखा सकते हैं कि मेरे को इस पर्टिकुलर जॉब के लिए ये मैं डिप्लोमा किया है, मैं ये कोर्स किया है, ये मैं डिग्री की है. वी हैव अ नंबर ऑफ सर्टिफिकेट्स, वो असी साबित कर सकते हैं कि साढ़े को हार्ड स्किल्स हैं. बट
अगेन आई एग्री कि सिर्फ सर्टिफिकेट्स इस चीज़ का जो सबूत नहीं होंगे कि सू कम भी आता है बट येस वी हैव अ बेस और फिर उसनों असी करके दिखा सकते हैं मेजरेबल ने. सॉफ्ट स्किल्स जड़े हैं यह पहली गल तो इननेट परसनैलिटी ट्रेट्स ने साढ़े सारे बाय बर्थ होंगे हैं शुरू तो ही कुछ ना कुछ सॉफ्ट स्किल्स साढ़े होंगे हैं असी होंगे भी हैं और असी सीखते भी हाँ. असी किस तो सीखते हैं अपने आले दुआले तो अपनी फैमिली तो यह मतलब है साढ़े पेरेंट्स के साढ़े ब्रदर सिस्टर्स के साढ़े ग्रैंड पेरेंट्स हर एक सॉफ्ट स्किल्स हैं. सो यह साढ़े बिहेवियर का पार्ट है ये सारे जो सॉफ्ट स्किल्स ने दे कैन ऑलसो बी लर्न पर यह जरूरी नहीं है कि हर इंसान के हर सॉफ्ट स्किल होए. सपोज मेरे बाकी सॉफ्ट स्किल्स हैं बट मैं टाइम मैनेज नहीं कर पाती मैं स्ट्रैस मैनेज नहीं कर पाती लेट्स से राइट. सो ये वास्ते बहुत सारी ट्रेनिंग्स हैं ये वास्ते असी सीख सकते हैं असी डिवेलप कर सकते हैं सॉफ्ट स्किल्स अपने अंदर. सो ये प्रैक्टिस और एक्सपीरियंस नाल जेड़े है वो आ जाते हैं. दैन दीज आर नॉन टेक्निकल स्किल्स ये कोई टेक्नीक नहीं है राइट ये जनरलाइज्ड नहीं है. हर एक ह्यूमन बीइंग का अपना बिहेवियर है हर एक ह्यूमन बीइंग दे अपनी डीलिंग कैपेसिटीज है तो असं ये नहीं कह सकते कि कोई टेक्नीक है या किसी मशीन को हैंडल करना या कुछ करना है. नो बिकॉज वी आर डीलिंग विद पीपल सॉफ्ट स्किल्स राही असं लोगों के नाल डील कर रहे हैं असं मशीनों इक्विपमेंट्स के नाल गैजेट्स के नाल डील नहीं कर रहे राइट. सो दीज आर नॉन टेक्निकल ये हूँ आंदा की है सॉफ्ट स्किल्स के आंदा है कि हाउ यू इंटरैक्ट विद अदरस तुम दूसर के नाल किवें इंटरैक्ट करते हो तुम अपना काम किवें मैनेज करते हो तुम अपनी प्रॉब्लम्स को किवें सॉल्व करते हो ताकि जिहड़ी तुसी जॉब हार्ड स्किल्स के बेस पर हासिल की है उस दे विच तुसी उस एनवायरमेंट के जिथे वो जॉब कर रहे हो फिट रह सको या एक्सेल कर सको. मतलब कि हार्ड स्किल्स जिहड़े आ तुहानू जॉब लैण दे विच हैल्प करते हैं तो जिहड़े सॉफ्ट स्किल्स ने उस जॉब के विच तुहाडी एडजस्टमेंट जॉब के विच उस सिनेरियो के विच फिट होने के लिए या अगे वधन के लिए जिहड़े हो हेल्प करते हैं. दीज आर ऑलसो नोन एज पीपल्स स्किल क्योंकि असं लोगों के नाल डील करन दी गल कर रहे हैं और इंटरपर्सनल स्किल्स एंड दीज स्किल्स आर वेरी हार्ड टू क्वानटीफाई इन्हों मेजर करना बहुत मुश्किल है. सपोज आई गो फॉर अ जॉब एंड मैं अपने हार्ड स्किल्स लिए अपने सर्टिफिकेट दिखा सकती हूँ मैं अपना लैसन सपोज एज अ टीचर आई गो मैं टीचिंग लिए इंटरव्यू ले जा रही हूँ मैं एक लैसन की डेमोन्स्ट्रेशन दे सकती हूँ राइट. बट जे मैं कह कि मैं अपने रिसपोंसीबल बिहेवियर उस इंटरव्यू के दिखा पावगी या मैं कि ये शो कर पावगी कि आई एम एबल टू वर्क इन टीम्स या मैं मेरे च कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्व करने की कैपेबिलिटीज हैं. दीज आर वेरी डिफिकल्ट टू बी प्रूव्ड डिफिकल्ट टू बी मेजर्ड बट हाँ इनू टाइम के नाल प्रूव जरूर कर सकते हैं एक हफ्ता दस दिन एक महीना साल दो साल जिन्हें भी टाइम से असं जॉब कर रहे हैं असं वो काम कर रहे हैं उस दे विच सानू बहुत सारे ऐसे मौके मिलते हैं जिस असं अपने सॉफ्ट स्किल्स नू प्रूव कर सकते हैं. नैक्सट सो दिस इज ऑल वी कैन कम अप टू द कंकलूजन कि जे साडे च हार्ड स्किल्स हैं तो उहदे नाल जे सॉफ्ट स्किल्स का कॉम्बीनेशन जिहड़ा है वह होए तो एक जबरदस्त पावरफुल कॉम्बीनेशन जिहड़ा है वह बनता है एंड दैन वी बिकम सक्सैसफुल प्रोफेसनल्स. सो वी ऑल हैव टू हैव हार्ड स्किल्स प्लस सॉफ्ट स्किल्स. नैक्सट विच स्किल्स आर रिक्वायर्ड फॉर टीचर्स और ट्रेनरस ये सिर्फ कुछ एग्जाम्पल्स ने हार्ड स्किल्स के कुछ एग्जाम्पल्स ने कि जिदा टीचर्स के लिए कि हार्ड स्किल्स चाहिए होंगे हैं थोरो नॉलेज ऑफ द करिकुलम टीचिंग मैथडोलॉजीज उन्होंने पता होनी चाहिए कि कि डिफरेंट मैथड्स नाल मैं अपने सब्जेक्ट नू जिहड़ा कॉन्टेंट है वह मैं अगे प्रजेंट कर सकती हूँ ठीक है. दैन एग्जाम्स नू इवैल्यूएट करना ग्रेडिंग करना असैसमेंट लाना टैक्नोलॉजी यूज करना लाइक असी इस टैक्नोलॉजी के राही इस टाइम सारे जुड़े हुए हैं मैं प्रेजेंटेशन दे रही हूँ सो आई मस्ट हैव दिस नॉलेज ऑफ यूजिंग दिस टैक्नोलॉजी राइट. सो ये सारे हार्ड स्किल्स हैं. Now, on the other hand, what are the soft skills? See, these are different soft skills. Communication, problem solving, conflict resolution, patience, responsibility, classroom management, organization. Suppose, mere ko liye hard skill hai ki main apne subject di bahut zabardast master haan. Theek hai, meri content mastery bahut hai. But ji, main responsible hi nahi haan. Main time te class di hi nahi jandi. Ya main jandi hi nahi. Ya main time pass kar di haan. Right? Ya मैं एजुकेशनल स्ट्रैटजीज़ नू यूज़ करना जानती हाँ बट मैं रोज़ इक्को मैथड नाल पढ़ा रही हाँ मैं कुछ नवे मैथड नाल बच्चों नाल इंटरैक्ट ही नहीं कर रही मैं कम्यूनीकेट ही नहीं कर पाती मेरे च कम्यूनीकेशन स्किल्स की कमी है मैनू नॉलेज बहुत है मेरे दिमाग च बहुत कुछ है बट मैं बच्चों नू कन्वे नहीं कर पाती. सो वट इज़ द पर्पज़ ऑफ दोज हार्ड स्किल्स उन्हां दे नाल जब तक एप्रोप्रिएट सॉफ्ट स्किल्स का कॉम्बीनेशन नहीं हुंदा दैन वी आर अ फेलियर. नैक्सट वी कम अप टू सम बॉलीवुड रेफरेंसिस
वैसे तो रियल लाइफ एग्जाम्पल बहुत ने, मैं भी एक एग्जाम्पल हो सकती हाँ, तुम भी एक एग्जाम्पल हो सकते हो, राइट जी जी असं गल करिए कि हाँ जी साढ़े अपने बच्चों के नाल बहुत अच्छी रिलेशनशिप्स ने या बच्चे साढ़े तो इंस्पीरेशन लेंगे हैं या सानू लाइक करते हैं, राइट बट आई थिंक वी कैन ऑल रिलेट टू मीडिया एंड कॉन्टेंट ऑफ द मीडिया सो आई हैव टेकन अप दीज एग्जाम्पल्स. ये इस करके जरूरी है सॉफ्ट स्किल्स क्योंकि हार्ड स्किल्स यूज करके पढ़ाया जा सकता है जी असं टीचिंग प्रोफेशन की गल करिए. बट कि असी किसी बच्चे की लाइफ के डिफरेंस लिया पा रहे हैं कि असी उस बच्चे का बिहेवियर मॉडिफाई कर पा रहे हैं कि असी उस बच्चे को इंस्पायर कर पा रहे हैं. मैं डॉक्टर शालू जिंदल का भी लैक्चर सुन रही थी, उन्होंने भी यह गल की कि यू मस्ट इंस्पायर योर स्टूडेंट्स, राइट. सो लैट्स कम अप टू दीज एग्जाम्पल्स. आई होप तुम ये दोनों मूवीज देखिया होंगे, तारे जमीन पर एंड हिचकी, एंड दीज करैक्टर्स जेडे राम शंकर निकुम का करैक्टर आमिर खान ने निभाया और नैना माथुर रानी मुखर्जी ने, इन्होंने इस पूरी मूवी दे विच अपने सॉफ्ट स्किल्स का बखूबी बयान जेड़ा कह लो कि किया है असी देख सकते हैं क्योंकि ये डिसलैक्सिक चाइल्ड जेड़ा है इसमें लर्निंग प्रॉब्लम सी इसकी पूरी रिसपोंसिबिलिटी आमिर खान ने जी चुकी अगेंस्ट प्रिंसिपल दे जाके अदर टीचर्स दे जाके अदर टीचर्स इन तंग भी करते सी बोलते भी सी कि तू नच गा के बच्चों नाल इंटरैक्ट कर रहे हैं पर बच्चे खुश सी इस बच्चे दे सारे टैलेंट्स उभारे, राइट. सो ही टुक द रिस्पोंसिबिलिटी. इधर दूसरे केस जिहड़ी नैना माथुर रानी मुखर्जी ने जिहड़ा पोर्ट्रे किया अपना रोल उहदे च सब तो नलायक सैक्शन नू टॉपर्स दे नाल मिला के एंड दे विच लैके आए. वह बच्चे जिहड़े बिल्कुल पढ़ना नहीं सी चाहते, जिहड़े बिल्कुल आस छड़ चुके सी कि असी ए सैक्शन के बच्चों के नाल खड़े भी हो सकते हैं या मोनीटर का बैच लै सकते हैं, वो बच्चे एंड दे विच मोनीटर बैच लेंदे और बराबरी से खड़े होंदे हैं. सो दिस इज हाउ यू मेक चेंजेस और ब्रिंग चेंजेस इन स्टूडेंट्स लाइफ. दीज आर ऑल सॉफ्ट स्किल्स, राइट. ये नैना माथुर का खुद ही एक ट्यूरेट सिंड्रम शो किया गया कि इसमें कोई नर्वस जोड़ा है सिंड्रम है जिसके कारण इसमें जॉब ही नहीं ऑफर करते. लोग कहते कि तुम तो आवाज़ा ही कढ़ोगे क्लास के अजीब अजीब तो बच्चे पढ़ने की. बट एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वालिटी है लास्ट मैं आई जस्ट शो यू दीज लाइनस. ये भी एक आर्टिकल आया सी हिंदुस्तान टाइम्स के 17 मार्च 2018 और हेडलाइन सी हिचकी इज़ फॉर टीचर्स. यदा मतलब जो हले तक तुम हिचकी मूवी नहीं देखी यू मस्ट गो एंड वॉच इट. सो ब्रैड कोहेन जिदी बुक ते ए मूवी बेस्ड है हिचकी मूवी, ये मूवी पहला भी बन चुकी है. ब्रैड कोहेन ने अपनी ऑटोबायोग्राफी ते एक मूवी बनाई है, राइट. तो उदे च की इंपॉर्टेंट जेडे आस्पेक्ट्स निकल के आए हैं कि टीचर लिए की जरूरी है पैशन. जब तक अपनी जॉब अपने प्रोफेशन के लिए पैशन नहीं होएगा तब तक असी उस नाल जस्टिस नहीं कर पावांगे. परसेवरेंस इज टू कीप ऑन मूविंग. जो मर्जी रुकावट आन जिन्या मर्जी प्रॉब्लम्स आन बट वी मस्ट कीप ऑन मूविंग. मैं कम ये करके ही हटना है, मैं विच विचाले कुछ भी नहीं छड़ना. एंड बिल्डिंग रिलेशनशिप विद स्टूडेंट्स. असी पहले ही गल की सॉफ्ट स्किल्स की है, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स दूसरों के नाल किवें असी डील करना है. सो ये सारिया जिहड़ियां चीज़ां ने यह बहुत जरूरी है. नाउ सॉफ्ट स्किल्स वाई आर दे यू नो असेंशियल, क्योंकि असी सिर्फ बच्चों के नाल डील नहीं करना. इट इज़ इंपॉर्टेंट इन द क्लासरूम टीचर्स की नॉलेज जरूरी है बट सॉफ्ट स्किल्स क्यों जरूरी है, क्योंकि असी अलग अलग जगह पर अलग अलग लोगों के नाल डील करना है. असी टीचर्स ट्रेनर्स हाँ तो असी सिर्फ बच्चों के नाल इंटरैक्ट नहीं करते. साढ़े प्रोफेशन के बहुत बहुत अलग सिचुएशनस अलग प्लेटफॉर्म्स से असी बहुत अलग लोगों के नाल डील करना होंगे, राइट. सो इनसाइड द क्लासरूम सानू लोड़ है सॉफ्ट स्किल्स की बच्चों के नाल डील करने लिए. दैन आउटसाइड द क्लास असी सिर्फ अपनी क्लास के बच्चों नाल डील नहीं करते या अपनी क्लास के बच्चे सिर्फ क्लासरूम से डील नहीं करते. सानू कई बार बच्चा साढ़े को गाइडेंस लैन आ जाता है, कभी किसी हेल्प ले आ जाता है, कभी किसी फंक्शन के दूसरे बच्चों के नाल कोई एक्टिविटी के दूसरे बच्चों के नाल डील करना होंगे. सो दैट इज टू डील विद अदर स्टूडेंट्स. दैन वी हैव टू डील विद पेरेंट्स. वेरी इंपॉर्टेंट. इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू हैंडल पेरेंट्स. क्यों? पहला जमाना होर सी जदों असी कह लीए कि एजुकेशन नहीं सी, अवेयरनेस घट सी, बट नाउ पेरेंट्स आर ऑल अवेयर. असी सारे अपने आप में ही ले लीए. असी अपने बच्चों के टीचर्स किवें एवैल्यूएट करते हैं या एजुकेशन सिस्टम किवें एवैल्यूएट करते हैं. सो वी हैव टू हैव दोज स्किल्स टू सैटिस्फाई पेरेंट्स. दैन वी हैव टू डील विद और गैट इन टच विद एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज. सिर्फ प्रिंसिपल ही नहीं, बहुत सारे प्लेटफॉर्म से ईवन हायर अथॉरिटीज़ नाल कोई इंस्पैक्शन पर आ गया, कितने कोई अपना कोर्सिज लगाने जाने, कोई रिफ्रैशर इन सर्विस ट्रेनिंग प्रोग्राम्स या कितने भी होर प्लेटफॉर्म से असी डिग्निटरीज मिलते हैं. तो सारियां दे नाल सानू एप्रोप्रिएट सॉफ्ट स्किल्स होने चाहिए हैं. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट विद सीनियर्स और अदर कोलीग्स, इवन जूनियर सीनियर्स या कोई भी अदर टीचर्स दे नाल असी डील करना होंदा है. सो एज टीचर्स वी हैव टू हैव
skills, soft skills. Now let's talk about vocational teachers. वोकेशनल टीचर्स नू अक्सर कहा जाता है कि ड्यूअल प्रोफेशनल्स ने. वाई ड्यूअल प्रोफेशनल्स? क्योंकि तुसी टीच भी कर रहे हो ते तुसी ट्रेन भी कर रहे हो. दैट मीनस थोड़े को टीचिंग प्रैक्टिस जी पैडागोजिकल अप्रोचिज ने थोनू उसका ज्ञान भी होना चाहिए कि बच्चों पढ़ाना किदा है, ट्रेन किदा करना है, ते तुसी अपनी ट्रेड दे विच मास्टरी भी होनी चाहिए है. सो यू दैट मीनस यू आर डबल प्रोफेशनल्स प्लस की चाहिए है सॉफ्ट स्किल्स. Now, these are certain examples of soft skills. Please mark my words, is sare soft skills nahi hai, but kuch examples hai soft skills hai, jime communication skills, positive attitude, time management, confidence, empathy, that is sharing and understanding the feelings of others, body language, conflict resolution, leadership skills, stress management, responsibility, perseverance, I've already explained, and self-control. Ek kuch examples nahi, isto ilawa aur bahut sare nahi. Bahut vast area hai soft skills ka. But these are some of the skills which I felt important from teacher's point of view. Now we move on to, I'll just go back again. Haan ji, hun assi jehda next portion discuss karna hai, that is related to body posture and confidence. But let's take body posture is one part of body language. Jede ki soft skills de vich tusi dekh rahe ho, body language de vich ek aspect aanda hai body posture. I'll discuss that with you. Body language ki hai? Body language ek non-verbal behavior hai. Asi gal kise naal kar rahe hoiye ya asi gal baat apni khatam kar chuke hoiye ya chup karke baithe vi hoiye, kise nu just dekh rahe hoiye ya sirf apna padh rahe hoiye, ਸਾਡੀ ਬੋਡੀ ਅਨਕੋਨਸ਼ੀਅਸਲੀ ਸਿਗਨਲਸ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾਂ ਜਿਸ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ. ਵਰਡਲੈਸ ਸਿਗਨਲਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਸਿਗਨਲ ਸਾਡੀ ਬੋਡੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਖਤਮ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਤਦ ਵੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ. ਸੋ ਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਵਰਡਲੈਸ ਸਿਗਨਲਸ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਨੋਨ ਵਰਬਲ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਜੈਸਚਰਸ, ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਫੇਸ਼ੀਅਲ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨਸ, ਚਿਹਰੇ ਦੇ ਹਾਵ ਭਾਵ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਆਈ ਕੰਟੈਕਟ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਲੱਸ ਪੋਸਚਰ. So that means in non-verbal behavior, the which your posture is just one part of it. So we'll deal with body postures. All right. So let's discuss ki a body posture jera hai, or means of communication ki mein. Pehli gal posture de vich ki aanda, asi baithde jis tarike naal baithde haan, khade hunne haan, letde haan, kya? In motion, asi kithe chal fir rahe hunne haan. But as professionals, we are mainly dealing with standing and sitting more, right? Kyunki asi job te jaake late de ta nahi, obviously. Te motion de vich definitely there is some portion, aur jithe motion wala point aayega, main naal di naal explain kardi jaungi. But mainly we are dealing with sitting and standing postures. Te asi consciously apne postures maintain ghat karde haan, unconsciously sade mind de vich sada attitude ki hai, ਸਾਡੇ ਇਮੋਸ਼ਨਸ ਕੀ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਸਾਡਾ ਰਵੱਈਆ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਫੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਦਾਂ ਦਾ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਸਾਡਾ ਬੋਡੀ ਪੋਸਚਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਵੀ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਹੋਵੋਗੇ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਉਦਾਸ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਢਿੱਲੇ ਜਿਹੇ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਰਾਈਟ? ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪੋਸਚਰ ਵੀ ਅੱਛਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਵੀ ਵਧੀਆ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਸਭ ਕੁਝ ਠੀਕ ਰਹਿੰਦਾ. ਬਲਕਿ ਇਹ ਰਿਸਰਚਸ ਵੀ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਫੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਦਾਂ ਦਾ ਸਾਡੀ ਬੋਡੀ ਪੋਸਚਰ ਹੁੰਦਾ, ਜਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਸਾਡਾ ਐਟੀਟਿਊਡ ਹੈ ਉਦਾਂ ਦਾ ਸਾਡਾ ਬੋਡੀ ਪੋਸਚਰ ਹੁੰਦਾ. ਬਟ ਰਿਸਰਚਸ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰੈਕਟ ਬੋਡੀ ਪੋਸਚਰਸ ਤੇ ਵਰਕ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਮਤਲਬ ਜੇ ਕੌਨਸ਼ੀਅਸਲੀ ਤੁਸੀਂ ਵਰਕ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬੋਡੀ ਪੋਸਚਰਸ ਕਰੈਕਟ ਹੋਣ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂਟਲ ਮੇਕਅਪ ਵੀ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ. ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਫੀਲਿੰਗ ਲੋ, ਤਾਂ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਟਰੇਟ ਇਰੈਕਟ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਵਿਦ ਯੂਅਰ ਹੈਡ ਅਪ, ਦੈਨ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਇੰਡ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਐਸੇ ਸਿਕਰੀਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਲੈਵਲ ਹਾਈ ਹੋ ਜਾਂਦਾ. ਇਹ ਵੀ ਰਿਸਰਚਸ ਹੋਈਆਂ ਨੇ. ਸੋ ਇਹ ਸਿਗਨਲ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਬੋਡੀ ਪੋਸਚਰ ਅਡੋਪਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਜਾਂ ਅਦਰਵਾਈਜ਼, ਉਹ ਸ਼ੋ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਟਰਪਰਸਨਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪਸ ਕਿਵੇਂ ਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਟ੍ਰੇਟਸ ਕੀ ਨੇ. ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਫਰੈਂਕ ਬੰਦਾ, ਓਪਨ ਬੰਦਾ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੈਠਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਇੱਕ ਰਿਜ਼ਰਵਡ ਕਾਇੰਡ ਆਫ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਹੈ. ਔਰ ਜਿੱਦਾਂ ਦੇ ਉਹ ਪੋਸਚਰਸ ਅਡੋਪਟ ਕਰੇਗਾ ਉਹ ਵੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੋਣਗੇ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਬਾਰੇ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ. ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੋਸਚਰ ਹੈ ਇਹ ਐਮਫੇਸਾਈਜ਼ ਕਰਦਾ, ਅਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਦੇ ਉੱਪਰ. ਨਾਓ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦਿਸ ਸਲਾਈਡ, ਆਈਲ ਜਸਟ ਜ਼ੂਮ ਇਟ ਅ ਬਿਟ. ਇਹਦੇ 'ਚ ਦੇਖੋ
let's come up to this first. ਇਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਫੀਟ ਦੇਖੋਗੇ, ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਹੈ, ਇਹ ਪੋਸਚਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਡੋਪਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਠੀਕ ਹੈ? ਇਹ ਫੀਟ ਜਿਸ ਤਰਫ ਨੂੰ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ ਇੱਕ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵਡ ਨੇ. ਇਸ ਦੇ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਲੈਟਸ ਕਮ ਟੂ ਦਿਸ ਪਿਕਚਰ. ਇਹਦੇ ਚ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਪੈਰ ਦੇਖੋ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਹੈ. ਇਹ ਦੋ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜੇ ਆਮੋ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜੇ ਹੈ, ਬਲੂ ਟੀ ਸ਼ਰਟ ਐਂਡ ਰੈਡ ਐਂਡ ਵਾਈਟ ਸਵੈਟਰ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਟੀ ਸ਼ਰਟ ਸੋਰੀ, ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਆਪਸ ਚ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤੀਸਰਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਬਲੈਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਨਿਗਲੈਕਟਿਡ ਹੈ. ਸੋ ਯੋਰ ਬੋਡੀ ਪੋਸਚਰ ਇਜ਼ ਟੈਲਿੰਗ, ਇਜ਼ ਸਿਗਨਲਿੰਗ ਦੈਟ ਪਰਸਨ ਕਿ ਉਹ ਇਗਨੋਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਚਲੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਰਾਈਟ? ਲੈਟਸ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦਿਸ ਪਿਕਚਰ. ਇਹਦੇ ਚ ਇਹਦੇ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦਾ ਬੋਡੀ ਪੋਸਚਰ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਇਸਨੇ ਅਡੋਪਟ ਕੀਤਾ. ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਇਸ ਪੋਸਚਰ ਚ ਬੈਠਾ ਹੋਏ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਫੀਲਿੰਗ ਆਏਗੀ? ਕਿ ਬੜਾ ਸਟਬਨ ਜਿਹਾ, ਢੀਠ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਹੈ. ਔਰ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਵੀ ਨੋ ਡਾਊਟ ਕੰਟਰੀਬਿਊਟ ਕਰਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਪੋਸਚਰ ਦੇ ਨਾਲ. ਔਰ ਇਸਨੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪਕੜਿਆ ਹੋਇਆ, ਦੈਟ ਮੀਨਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਢੀਠ, ਡਿਸਰਿਸਪੈਕਟਫੁਲ, ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਓਪੀਨੀਅਨ ਇਹਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਮੈਟਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ. ਵਟ ਹੀ ਫੀਲਸ ਇਟ ਰਾਈਟ. ਸੋ ਦਿਸ ਸ਼ੋਜ਼ ਦੀਸ ਕਾਇੰਡ ਆਫ ਥਿੰਗਸ, ਯੂ ਨੋ, ਆਰ ਸਿਗਨਲਡ ਇਨ ਆਰ ਬਿਹੇਵੀਅਰ. ਇਹ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਇਹ ਜਾਂ ਤਾਂ ਬੋਰ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਸਨੂੰ ਕ੍ਰਿਟੀਕਲੀ ਇਵੈਲੂਏਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਬੰਦਾ ਕੀ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੇ ਉਸਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਜਮੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸੋਚ ਰਿਹਾ. ਇਹ ਦੋ ਜਿਹੜੇ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਜਾਂ ਪੋਸਚਰਸ ਕਹਿ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, ਦੇਖੋ ਸ਼ੋਲਡਰਸ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਡਾਊਨ ਹੈ, ਬੈਂਟ ਪੋਸਚਰ ਹੈ, ਔਰ ਹੱਥ ਐਵੇਂ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਨੈਚੁਰਲੀ ਇੱਕ ਬੋਰ ਹੋਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਿਗਨਲ ਹੈ. ਔਰ ਇੱਥੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੋਸਚਰ ਹੈ, ਇਸ 'ਚ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਸ਼ੋਲਡਰਸ ਆਪਣੇ, ਔਰ ਫਿੰਗਰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਹੈਂਡ, ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਆਈਜ਼ ਹੈ, ਇਹ ਸਭ ਕੁਛ ਕੀ ਸ਼ੋ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇੱਕ ਇੰਟਰਸਟ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸੁਣੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ. ਸੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਬੋਡੀ, ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪੋਸਚਰ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉੱਠਦੇ ਬੈਠਦੇ ਹਾਂ, ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਉਸ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਇੰਟਰਪਰਸਨਲ ਸਕਿੱਲਸ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇਫੈਕਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਸਪੋਜ਼ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪਿਕਚਰ ਦਿਖਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੀਸਰਾ ਬੰਦਾ ਉਹ ਇਗਨੋਰ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦੋ ਤਿੰਨ ਵਾਰੀ ਐਵੇਂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤਾਂ ਨੈਚੁਰਲੀ ਦੈਟ ਪਰਸਨ ਵਿਲ ਅਵੋਇਡ ਕਨਵਰਸੇਸ਼ਨ ਵਿਦ ਯੂ ਕਿ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਗਨੋਰ ਹੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਖੜੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਹੈ ਨਾ? ਜਾਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜੇ ਬੋਰ ਹੋ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋਗੇ ਕਿ ਯਾਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਤਾਂ ਫਾਇਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸੁਣਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਯੋਰ ਬੋਡੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਗਿਵਸ ਨੰਬਰ ਆਫ ਸਿਗਨਲਸ. ਨਾਓ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦੀਸ ਟੂ ਪਿਕਚਰਸ. ਇਹ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਕਰਾਂਗੇ, ਬਟ ਜਸਟ ਵੀਲ ਜਸਟ ਟੇਕ 1 ਮਿੰਟ ਤਾਂ ਕਿ ਟਾਈਮ ਸਾਡਾ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਦਾ ਸ਼ਾਰਟ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ. ਸੋ ਆਈ ਵੁਡ ਰਿਕੁਐਸਟ ਆਲ ਦੀ ਪਾਰਟੀਸੀਪੈਂਟਸ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਏ ਔਰ ਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਚੋਇਸ ਕਰੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਏ ਪੋਸਚਰ ਜਾਂ ਬੀ ਪੋਸਚਰ, ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਕਿਹੜਾ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰੋਗੇ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਦੋਨਾਂ 'ਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਬੈਟਰ ਹੈ. ਆਈ ਐਮ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਸ਼ੇਅਰ ਮਾਈ ਅਦਰ ਸਕਰੀਨ. ਸੋ ਜਸਟ ਅ ਸੈਕਿੰਡ, ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਆਪਣੀ ਚੋਇਸਿਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਰੈਡੀ ਰੱਖੋ. ਆਈ ਵਿਲ ਸ਼ੇਅਰ ਮਾਈ ਅਦਰ ਸਕਰੀਨ. ਯੈਸ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਲਈ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਵਾਲੀ ਸਕਰੀਨ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਸ 'ਤੇ ਅਟੈਂਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਇਸ ਨੂੰ ਮਿਨੀਮਾਈਜ਼ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਾ ਹੈ ਗੂਗਲ 'ਤੇ, ਟਾਈਪ ਕਰੋ www.menti.com www.menti.com. ਇਹ ਮੈਂ ਜ਼ੂਮ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ, ਇਫ ਯੂ ਆਰ ਨੋਟ ਏਬਲ ਟੂ ਸੀ, www.menti.com. ਇਸ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕੋਡ ਟਾਈਪ ਕਰਨਾ ਹੈ 757-1314. ਔਰ ਇਹ ਕੋਡ ਟਾਈਪ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋ ਆਪਸ਼ਨਸ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣਗੀਆਂ, ਏ ਜਾਂ ਬੀ. ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਟਾਈਪ ਯੋਰ ਆਪਸ਼ਨ ਐਂਡ ਵੀ ਵਿਲ ਸੀ ਦ ਰਿਜ਼ਲਟਸ. ਆਈ ਵਿਲ ਰਿਕੁਐਸਟ ਦੀ ਆਡੀਅੰਸ ਟੂ ਪਲੀਜ਼ ਗੋ ਟੂ www.menti.com ਔਰ ਉਸ 'ਤੇ ਕੋਡ ਟਾਈਪ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਵਾਲੀ ਸਕਰੀਨ ਨੂੰ ਮਿਨੀਮਾਈਜ਼ ਕਰ ਲਓ. Then type www.menti.com and type the code 757-1314. Aur odo thonu options adi jehdi choice aegi and you have to select ki thode according A posture better hai ke B posture better hai. Excuse me ma'am. Yes sir. Can you please dictate the spellings of menti, because sir, they have to write on screen. Is it not visible? M-E-N-T-I. Okay, okay. It's on the top it of the... It is on the top, sir. I'll just zoom it again. It is, yeah, there, yeah. Sir?
All the participants, are informed that at the top of the screen, the website is mentioned and the code is mentioned to enter your, you know, options. Okay, thank you. Please continue, ma'am. Yes, sir. And this is the code. I hope all the participants are able to get this. So let's see how many results we have received. 65, 68 people, 9 have responded. Okay, only 4% people have voted for A till now. And I also like to tell you this thing that on this in this activity, there are 400 responses acceptable. But since there are more number of participants, because apne participants zyada nahi, tusi sare hi response do, kyunki us to jede most common responses honge, this you know, site will take those responses. So we'll just wait for one more minute and then we'll conclude with this activity. I hope everybody is able to see this screen where the results are coming. Dr. Vishal, is it visible, sir? Yeah, it's visible, ma'am. May I request to be a bit faster because we Yes, sir. Yes, sir. I'm going to conclude because the result is quite visible. Because hun tak jinne responses aaye hain, around 300 people have responded and 95 people, they have voted for B posture. So I'll just stop sharing this screen and return to my actual presentation so that we can move ahead. Okay. So maximum people have voted for the posture B. Let's see what does it mean. Posture A means you are more relaxed and more, you have a more open attitude. ਤੁਹਾਡਾ ਰਵਈਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇੰਟਰਪਰਸਨਲ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪਸ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਓਪਨ ਹੋ. Whereas posture B is a closed posture, it's a negative posture and it's a negative body posture, body language. ਇਸ ਤੋਂ ਨੈਗੇਟਿਵ ਸਿਗਨਲਸ ਮਿਲਦੇ ਆ. ਵੀਲ ਇਲੈਬੋਰੇਟ ਦਿਸ further. Ya fir da ye matlab ho sakda hai ki person jada hai, that person is cold, that means unnu dusran di feelings de naal koi khas lena dena nahi hai. So that means maximum people have voted for a negative body language. That means we are not aware of ki sadi sahi body language kivein di honi chahidi hai. Let's look at this picture. This is the posture which you excuse me, ma'am, screen is not being shared. Please share the screen, please. I'm sorry, sir, just excuse me for a moment. Sir, I'm not able to see the Google Meeting screen. I don't know. Yes. Yes, so I was talking about the results of this activity. Jeda posture A kat loka ne adopt kita ya option ditti, o si open, more relaxed and more open attitude. Whereas jeda maximum jeda participants ne isnu choose kita option no, that was a negative body language, your body posture. A defensive attitude hai, means you want to be reserved. Tusi open nahi ho, tusi loka naal friendly nahi ho, tusi cut approachable rehna chahunde ho. Right? So that means sanu ki karna chahida hai, ya a postures di thodi assi briefly karange isnu, we won't take much of time. A body posture nu dekh ke tuhanu positive feelings aa rahi hai. So closed body posture de ki you know characteristics ne ki arms tusi jehda hai close kar de ho, cross karke rakhde ho arms ya hands nu apne stomach de agge ya stomach de niche hor lower area de agge tusi jehda hai band karke ya mutthi bana ke rakhde ho. Right, kapde bahut zyada band bilkul upar tak apne aap nu bilkul band karke rakhde ho, that is, that also signals your you know this thing, closed nature.
राइट दैन कई लेडीज की आदत होंगी है कि वह पर्स न बिल्कुल अपने नाल अवे जिम्मे हैंग करके भी ना बिल्कुल अपने नाल लगा के रखते हैं और राइट सड़क पर जाते या कि ऐसी जगह पर जितने सूँ ये डाउट होंगे कि कोई खिंच के ना लै जाए देर इट इज़ फाइन बट नॉर्मली अपने स्कूल दे विच इंस्टीट्यूशन दे विच या कितने होर असी ये जो बॉडी जिहड़ा पोस्चर अडोप्ट करते हैं जो इस तरह का जैसचर दिखाने तो इट इज़ कंसिडर्ड एज नैगेटिव कि तुहानू ये एंगजाइटी है तुहानू किसी चीज़ का डर है डाउटफुल रहने हो तुसी अनफ्रेंडली रहने हो एंड थिंग्स लाइक दैट तो रिसर्च कहती है इस टाइप के बॉडी पोस्चर्स नू देख के दूसरे देखने वाले आंदे या जेडे तुहाडे नाल गल करन आए हैं जे तुसी इस पोस्चर च बैठते हो तो उन्होंने अनप्लेजेंट फीलिंग्स आउंदियां ने प्लेजेंट फीलिंग्स नहीं आउंदियां ये रिसर्च कहती है. Now, let us have a look at this picture. Second gentleman, देख के अच्छा लग रहा है. So, ये open body posture दे विच तुसी welcoming gestures show कर दे हो, सामने वाले नू show हुंदा है, तुसी friendly हो, positive हो, open-minded हो, और तुसी दूसरे दी गल सुनन च willing हो, right? पैरां दी तुसी direction देखो, थोड़ा जा distance है, head straight है, palms, ये बहुत important है, क्योंकि असी अगे teachers दे postures दी गल करांगे, तो देखो, hands जेड़े ने upwards ने खुले हैं, fingers are spread. असी मुठियां बंद करके या अपने हाथों नू छुपा के नहीं रखा हुआ राइट और तुसी शर्ट का वन बटन जस्ट वन बटन ओपन है तो दैट शोज दैट यू आर नॉट कंप्लीटली क्लोज्ड पर्सनैलिटी एंड रिसर्च कहती है कि जेडे इस टाइप की पर्सनैलिटी पोस्चर वाले लोगों लोग ज़्यादा अप्रोच करते हैं गाइडेंस एंड काउंसलिंग के लिए लोगों को लगता है सानू वधिया गाइडेंस जेडे वो दे सकते हैं. सो एज टीचर्स एंड ट्रेनर्स विच पोस्चर शैल बी अडोप्ट ऑब्वियसली द ओपन पोस्चर. Now, how is body posture related to confidence? ये वाले body postures जेरे ले पांच लोग बैठे ने थोड़ी स्क्रीन ते तुसी देख रहे हो पिक्चर दे विच इन्हां नू देख के थोनू अच्छी फीलिंग आ रही है थोनू लग रहा है सारे कॉन्फिडेंट ने नैचुरली नो. नाउ लुक एट दीस इन्हां दे फीट देखो इन्हां दी लेग्स देखो इन्हां दे हाथ किस तरीके नाल रखे हुए हैं नैक इज स्ट्रेट बैक इज स्ट्रेट एंड अ स्माइलिंग फेस कॉन्फिडेंस जेरा है वो नैचुरली थोड़े बॉडी पोस्चर से झलकता है. सिटिंग पोस्चर्स की गल करिए बहुत सारी कॉन्वर्सेशनस असी मीटिंग से जाने असी ग्रुप डिस्कशन के बैठते हैं असी जॉब इंटरव्यूज ले जाने फ्रेंड्स के नाल कैजुअल टॉक करते हैं मैक्सिमम कॉन्वर्सेशन जी है बैठ के होंगी है. सो सानू बहुत ज़्यादा ध्यान देने की लड़ है कि असी किस तरीके बैठना है. नाउ हैव अ लुक एट दीज टू पिक्चर्स एक लड़का ये भी लाइब्रेरी बैठा है तो लड़की भी लाइब्रेरी बैठी है पर इन्हों दोनों देख के असी अलग अलग फील कर सकते हैं कि जोड़ा लड़का है ये तो बड़े कैजुअली बैठा है बहुत ज़्यादा ये सीरीयस स्टडी नहीं कर रहा लग रहा एक्सप्रैशन भी साथ नहीं दे रहे राइट जबकि लड़की सानू देख के ही पता लग रहा है कि बहुत सिंसीयरली शी इज इनवॉल्वड इन सम वर्क कुछ सीरीयसली पढ़ रही है. स्टैंडिंग पोस्चर्स बहुत सारे लोगों असी खड़े जाते आते जाते कि जा रहे हैं स्कूल एंटर कर रहे हैं स्कूल तो बाहर निकल रहे हैं नॉट ओनली स्कूल एनी इंस्टीट्यूट एनी ऑफिस घरों बहर या कोई किसी असी पार्टी से मिलते हैं लोगों को यह जी कॉन्वर्सेशन बहुत सारी कॉन्वर्सेशन साड़ी खड़े खड़े भी होंगी है लोगों के नाल. सो वी हैव टू बी वेरी केयरफुल कि सानू अपना बॉडी पोस्चर किस तरीके का रखना चाहिए तो उदे लई कुछ कॉमन गल्लां ने जिहड़ियां ध्यान च रखनिया चाहीदियां ने वो की ने सब तो पहला फेस द परसन सानू जिस भी बंदे नाल असी गल करनी है या जेड़ा बंदा साडे नाल गल करन आ रहा है उसनू असी फेस करना है बिल्कुल फेस टू फेस इंट्रैक्शन हो तीनों पिक्चर्स दे विच तुसी देखोगे चाहे दो लोग खड़े ने चाहे चार लोग बैठे ने दे आर फेसिंग इहदा मतलब है कि सारे इंटरैक्शन दे विच पार्टिसिपेट कर रहे ने बट सिर्फ ये नहीं है कि तुसी किसी नाल गल कर रहे हो फेस टू फेस गल कर रहे हो तो तुसी अपना बोले जाना है बोले जाना है बोले जाना है यू हैव टू वॉच फॉर द सिग्नल्स फ्रॉम द अदर साइड तुसी दूसरे बंदे दे सिग्नल भी देखने हैं कि वो थोड़ा इंट्रस्टिड लग रहा है उहदी बॉडी लैंग्वेज की कह रही है. लेट्स से जिहड़ी गर्ल है नीचे एक ओल्ड जेंटलमैन नाल खड़ी है ये बिल्कुल फेस टू फेस है ना हार्ट टू हार्ट जिहड़ा सामने पोस्चर है बट जे लड़की थोड़ी जी टिल्ट हो जाए पल्ली साइड नूं इहदी बॉडी पोस्चर मूव कर जाए या उरली साइड नूं कर ले तां इहदा मतलब की होएगा शी वॉन्ट्स टू लीव. सो इदां दे जिहड़े सिग्नल्स ने इह सानूं ध्यान च रखने चाहिए ने ताकि साड़ी जिहड़ी जिहड़ा बंदा साडे नाल गल करन आया है या असी जिहदे नाल गल कर रहे हैं उहदे नाल असी जबरदस्ती जिहड़ी कॉन्वर्सेशन है वह ना करिए दूसरे के मूड दूसरे के इमोशनस की भी सानू वैल्यू होनी चाहिए है. तो साइड से कोशिश करो घट तो घट बैठो. आई जस्ट जूम दिस स्क्रीन ये लड़का देखो ऑरेंज कैप वाला ये साइड पर बैठा है एंड दीज टू पीपल आर टॉकिंग तो जे तुसी ये ऑरेंज कैप वाली जगह पर बैठे हो यदा मतलब अगले दो बंदे थोनों इनवॉल्व नहीं करना चाहते इट्स बेटर टू लीव राइट या साइड से उदों तक ना बैठो जब तक मजबूरी ना हो या तो किसी ग्रुप से बैठे हो तो इनवॉल्व होवो नहीं तो उस जगह को छोड़ दो.
नेक्स्ट इज लुक इन टू द आईज. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि थोड़ा पोस्चर इस तरीके का होवे कि तुसी सामने वाले दे नाल आई टू आई कॉन्टैक्ट करके गल कर सको. वेरी इंपॉर्टेंट डायरेक्ट आई कॉन्टैक्ट मेनटेन करना. और पर इहदा मतलब ये नहीं कि तुसी इस तरीके नाल अगली दी अखां च अखां पा के देखना कि अगला कॉन्शियस हो जाए या घबरा ही जाए. राइट. सो वेन यू आर टॉकिंग अप्रोप्रिएट टाइम्स ते आई कॉन्टैक्ट मेनटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है. और लुकिंग अवे जे तुसी इधर उधर देखते हो तो दैट मीनस थोड़े च lack of interest, you are not interested in the conversation. Next, very important, cross legs etiquettes. Cross legs sanu kadon karni chahidi hai kadon nahi. Group discussions de vich specially males layi ta strictly no hai. ए मेल्स और फीमेल्स वाली गल इस करके आ रही है. ए बॉडी लैंग्वेज अपने आप च बहुत वास्ट टॉपिक है. पूरा समंदर है जिस चों सिर्फ असी एक चीज अज पिकअप की है, बॉडी पोस्चर्स. सो इहदे च जेंडर डिफरेंसिस भी आते हैं. मैं ज़्यादा इस चीज़ के विच नहीं जाऊँगी क्योंकि बहुत टैक्निकल चीज़ा ने होर. बट जस्ट क्रॉस लेग एटिकेट द रिलेटेड मेल्स लिए ये चीज़ बिल्कुल नो नो है. बट फीमेल्स बिना किसी इशू के इस पोस्चर च बैठ सकती ने इवन फॉर्मली. बट जे कितने इंटरव्यू ले प्रेजेंट होना है तुसी सारे जॉब दे विच हो ऑल राइट. बट यू आर ट्रेनिंग द स्टूडेंट्स. उन्होंने स्टूडेंट्स ने कल फील्ड च जाना है डिफरेंट जॉब्स ले उन्होंने अप्लाई करना है. तो इंटरव्यू द टाइम पर चाहे मेल है चाहे फीमेल है उन्होंने सी वाला जिहड़ा है लेडी एंड जेंटलमैन बोथ सिटिंग स्ट्रेट लैगस किस तरीके नाल रखे हैं हथ थाइज के उपर किवें ने बैक स्ट्रेट है हैड चिन अप है इस टाइप का पोस्चर जिहड़ा है कॉन्फिडेंस शो करता है एक्सैप्टेबिलिटी शो करता है. राइट. सो लास्ट पिक्चर जी है ये जे क्रॉस लैग फीमेल्स लिए ओके. बट जे क्रॉस लैग के नाल क्रॉस आर्म्स आ गई दैन इट बिकम्स द नैगेटिव जेस्चर. यदा मतलब है कि तुम बिल्कुल भी इंट्रस्टिड नहीं हो किसी नाल गल करन दे लिए या किसी की गल ईवन सुनन दे लिए. नाउ वाइल स्टैंडिंग लैग्स मस्ट नॉट बी क्रॉस्ड. खड़े होकर भी जोड़ा है सानू लैग्स क्रॉस नहीं करनिया चाहिए. ये थोड़ा क्लोज नेचर पहला भी असं कर चुके हैं शो करता है इसते असं ज़्यादा टाइम नहीं लगावे. इस तरह का जेस्चर असी नॉर्मली इदा का पोस्चर असी अडोप्ट करते हैं जो असी स्ट्रेंजर्स नाल गल करते हैं जिन्हां नाल असी कंफर्टेबल फील नहीं करते जिन्हां नाल असी कॉन्फिडेंट फील नहीं करते गल करन च. राइट. सो ये अडोप्ट जिहड़ा है सानू कट करना चाहिए है. ओके स्ट्रेंजर्स नाल इट्स फाइन. बट जिहड़े लोगों असी जानते हैं या बच्चों के सामने अपने कोलीग्स के सामने ये नहीं करना चाहिए. सो किदां दा करना चाहिए ओपन एटीट्यूड. ए लैगस फीट दे विच थोड़ा जा डिस्टेंस एंड हैंड्स एंड आर्म्स ओपन क्रॉस्ड नहीं होनिया चाहिए आर्म्स. देन नेक्स्ट इज एंकल लॉक. इन दिस पोस्चर जिहड़े हैं दोनों एंकल्स जिहड़े हैं लॉक करके बैठा या खड़िया जाता है. ये भी एक नैगेटिव पोस्चर इसलिए है क्योंकि ये इस चीज़ को सिंबलाइज करता है कि तुसी तुहानू किसी का डर है किसी चीज़ का डाउट है या जिहड़ा थोड़े कोई नैगेटिव इमोशन हाइड कर रहे हो. ये टेंशन ये फीयर ये नैगेटिव इमोशनस है और इन्हें तुसी छुपाने की कोशिश कर रहे हो उदों ये नॉर्मली जिहड़ा है पोस्चर अडोप्ट किया जाता है और इसनों भी अवॉयड किया जाना चाहिए है. नैक्सट इज वेरी इंपॉर्टेंट फिगर फोर लैग लॉक या फिगर फोर लैग क्लैंप पोजिशन कहते हैं. यह कि पोजिशन है ये देखो इस पोजिशन अक्सर कई बैठे देखा होएगा बट ज़्यादातर अथॉरिटेटिव लोगों बैठे देखा होएगा. राइट. जिहड़े किसी पोजिशन पर ने हाई रैंक ने या जिन्हों का एटीट्यूड एवेंदा है कि वह अपने आप को सुपीरियर समझते हैं. सो ये पोस्चर एक क्लैंप का मतलब की है. ये जरा सेकेंड वाइट वाली पिक्चर तुम देख रहे हो ये हत्थों के नाल अपनी लैग में जकड़िया होया. क्लैंप इज समथिंग जी किसी दो चीज़ों टाइटली होल्ड करन दे काम आता है. सो ये क्लैंप के तरीके नाल किया होया मतलब कि मैं बहुत रिजिड एटीट्यूड है मेरा जे इस पोस्चर में बैठी हाँ. मैं आर्ग्यूमेंटेटिव हाँ और मैं लगता है जो मैं कहता उ ठीक है मैं ही सुपीरियर हाँ तो मैं अपनी ओपीनियन बिल्कुल चेंज नहीं करूँगी. थोड़ी जो मर्जी ओपीनियन होवे ते एह जे बंदियां नू अपनी गल मनवाना बहुत मुश्किल है. सो ये गल आप क्यों कर रहे हैं क्योंकि असी इंटरपर्सनल स्किल्स की गल कर रहे हैं. जे असी किसी ऐसे इंसान नू मिल रहे हैं जो इस पोस्चर च बैठा है तो बहसबाजी च पैण की बजाए कुछ होर स्ट्रैटेजीज सोच के उसनू अपनी गल मनवाण की कोशिश करनी चाहिए है ताकि कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो. नहीं तो तुसी जिन्ना मर्जी कोशिश करी जाओ दैट परसन विल नॉट मूव अबिट. नैक्सट इज सिट और स्टैंड इरेक्ट. जदों भी असी बैठना है या खड़े होना है सीधा स्ट्रेट बैठो. बैक स्ट्रेट स्पाइन थोड़ी स्ट्रेट होवे हैड अप होवे. स्लाउच डोंट स्लाउच. ये सेकंड पोजिशन है दिस इज अ स्लाउचिंग पोजिशन. मतलब असी ढिले जे होके कई वारी किसी दीवार के नाल ढोला के खड़ जाने या सोफे ते या चेयर ते बैठ के असी बिल्कुल पिछे नूं गिर गिर जिहड़ी गिर गिर के जिवें आपां पोजिशन अडोप्ट
करते हैं उस तरह की पोजिशन सूँ नहीं बैठना चाहिए क्यों क्योंकि यह शो करता है भी आप बोर हो रहे हैं इंट्रस्टिड नहीं हाँ थके हुए हाँ वीक हाँ सो ये चीज़ा जीडिया ने एक प्रोफेसनल जवॉयड करनिया चाहिए ने कि वी शुड ऑलवेज फील यू नो एक्टिव एंड कॉन्फिडेंट और एक्टिव परसनैलिटी ही लोगों को ज़्यादा जी पसंद आती है. नैक्सट इज फ्री योर हैंड्स. What does this mean? असी ओपन पोस्चर दे विच कीता सीगा कि मैं तुहानू स्पेशली कहा सी कि इस चीज़ वल ध्यान दो कि हैंड्स जिहड़े आ ओपन है आर्म्स जिहड़ियां ने खुलियां ने. मार्क बॉर्डन जिन्होंने एक बहुत वधिया किताब लिखी है बॉडी लैंग्वेज ते विनिंग बॉडी लैंग्वेज कि अपनी बॉडी लैंग्वेज नाल तुसी दूसरियां नू किवें जित सकदे हो दूसरियां दे दिलां ते किवें राज कर सकदे हो. उन्होंने बहुत एक इंपॉर्टेंट गल कही है कि अपने हथ जिहड़े हैं वो थोड़े बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ने जे तुसी दूसरियां दे विच अपने प्रति विश्वास पैदा करना. So it's important to show your hands in conversations. So that means sanu pockets de vich hath avoid karne chahide hain. Te pocket de vich hath je assi paane aa ta ida matlab hai samne wale layi assi disrespectful aa aur bachiyan de samne vi nahi karna chahida. Kai teachers di aadat hundi hai ki class de vich hi pockets ch hath pa ke apan fir rahe hunne aa ya padha rahe hunne aa. ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਟੀਚਰ ਐਜੂਕੇਟਰ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੋਕਿਟ 'ਚ ਹੈਂਡ ਪਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਲੈਕਚਰ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਨੈਗੇਟਿਵ ਪੋਸਚਰ. ਸੋ ਹਾਇਰ ਅਥੋਰਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਹੀਂ. ਕਿਉਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਸਰਿਸਪੈਕਟਫੁਲ ਪੋਸਚਰ ਹੈ ਔਰ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਇਹ ਲੈਕ ਆਫ ਕੋਨਫੀਡੈਂਸ ਵੀ ਸ਼ੋਅ ਕਰਦਾ. ਕੀਪਿੰਗ ਹੈਂਡਸ ਇਨ ਪੋਕਿਟ ਆਲਸੋ ਸ਼ੋਜ਼ ਦੈਟ ਯੂ ਆਰ ਨੋਟ ਇੰਟਰਸਟਿਡ ਇਨ ਟਾਕਿੰਗ. ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਜ਼ੇ 'ਚ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਈਵਨ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੋਕਿਟ 'ਚ ਹੈਂਡ ਪਾ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਯੂ ਜਸਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਗੋ ਕੈਜੂਅਲੀ ਫੋਰ ਅ ਵਾਕ. ਅਤੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕੁਛ ਨਰਵਸ ਇਮੋਸ਼ਨ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹਾਈਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ. ਪਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਬੋਡੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਬਾਰੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੋਕਿਟ 'ਚ ਹੈਂਡ ਪਾ ਕੇ ਬੰਦਾ ਕੋਨਫੀਡੈਂਟ ਫੀਲ ਕਰਦਾ. ਮੈਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਬਹੁਤ ਪੜ੍ਹਿਆ ਫਿਰ ਕਾਫੀ ਸਰਚ ਕੀਤਾ. ਦੈਨ ਆਈ ਕੇਮ ਟੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਵਨ ਅਦਰ ਥਿੰਗ ਕਿ ਪੋਕਿਟ 'ਚ ਹੈਂਡ ਪਾ ਕੇ ਬੰਦਾ ਕੋਨਫੀਡੈਂਟ ਫੀਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਬਟ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਡਿਫਰੈਂਸ ਹੈ. ਨਾਓ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦੀ ਨੈਕਸਟ ਪਿਕਚਰ. ਕਦੋਂ ਪੋਕਿਟ 'ਚ ਹੈਂਡ ਪਾਉਣਾ ਕੋਨਫੀਡੈਂਸ ਦਾ ਸਾਈਨ ਹੈ. ਹੁਣ ਇਹ ਪਿਛਲੀ ਪਿਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਹੈਂਡ ਐਂਡ ਇਹ ਨੈਕਸਟ ਪਿਕਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਆ ਥੰਬਸ ਵਿਜ਼ੀਬਲ ਨੇ. ਸੋ ਇਟ ਇਜ਼ ਸੀਨ ਇਹ ਰਿਸਰਚ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਜਾਂ ਇਹ ਓਬਜ਼ਰਵ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਪੋਕਿਟ 'ਚ ਹੈਂਡ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਪਰ ਥੰਬਸ ਬਾਹਰ ਰੱਖਦੇ ਆ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਨਫੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਆ. ਸੋ ਦੇ ਹੈਵ ਰਿਲੇਟਿਡ ਟੂ ਕੋਨਫੀਡੈਂਸ ਵਿਦ ਥੰਬਸ ਕਿ ਜੇ ਥੰਬਸ ਬਾਹਰ ਹੈ ਤਾਂ ਕੋਨਫੀਡੈਂਟ ਹੋ ਜੇ ਥੰਬਸ ਵੀ ਅੰਦਰ ਹੈ ਫਿੰਗਰਸ ਵੀ ਅੰਦਰ ਹੈ ਦੈਨ ਯੂ ਆਰ ਨੋਟ ਕੋਨਫੀਡੈਂਟ. ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ ਹੋਲਡਿੰਗ ਹੈਂਡਸ ਬਿਹਾਈਂਡ ਦ ਬੈਕ. ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ. ਅਕਸਰ ਇਸ ਪੋਸਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਟੀਚਰਸ ਨੂੰ ਵੀ ਕਲਾਸ 'ਚ ਵਿੱਚ ਪਰ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਘੱਟ. ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸੁਪਰਵਾਈਜ਼ਿੰਗ ਮੋਡ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਟੈਸਟ ਦਿੱਤਾ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਦਿੱਤਾ ਅਸੀਂ ਔਰ ਅਸੀਂ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪੋਸਚਰ ਨੋਰਮਲੀ ਅਡੋਪਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ. ਦਿਸ ਇਜ਼ ਕਾਲਡ ਪਾਮ ਇਨ ਪਾਮ. ਹਥੇਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੂਸਰੀ ਹਥੇਲੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਲਾਈਟਲੀ ਪਕੜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਅਥੋਰਿਟੀਜ਼ ਜਾਂ ਸੁਪਰਵਾਈਜ਼ਰਸ ਵੀ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਾਡੇ ਰਾਊਂਡ ਲੈਂਦੇ ਅਕਸਰ ਇਸ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਮੂਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਸੈਕਿੰਡ ਇਜ਼ ਹੈਂਡ ਗ੍ਰਿਪਿੰਗ ਰਿਸਟ. ਮਤਲਬ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹੱਥ ਦੇ ਨਾਲ ਦੂਸਰੇ ਹੱਥ ਦੀ ਕਲਾਈ ਨੂੰ ਪਕੜਿਆ ਹੋਇਆ. ਦਿਸ ਸ਼ੋਜ਼ ਦੈਟ ਯੂ ਆਰ ਫਰਸਟ੍ਰੇਟਿਡ. ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੋ. ਕੋਈ ਨੈਗੇਟਿਵ ਮਤਲਬ ਫਰਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਨੈਗੇਟਿਵ ਇਮੋਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੋ. ਐਂਡ ਥਰਡ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਹੱਥ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਅਪਰ ਆਰਮ ਪਕੜੀ ਹੈ ਫਿਰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ 'ਚ ਹੋ. ਤੁਹਾਡੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਾਇੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਹੋਰ ਫਰਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨਸ ਟੈਨਸ਼ਨਸ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੋ. ਮੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਹੋ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਫਸਟ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਐਕਸੈਪਟਿਡ ਹੈ ਇਫ ਵੀ ਟਾਕ ਆਫ ਟੀਚਰਸ. ਸੋ ਪੋਸਚਰਸ ਫੋਰ ਟੀਚਰਸ ਐਂਡ ਟ੍ਰੇਨਰਸ ਇਹ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਰਾਈਟ ਪੋਸਚਰ ਅਡੋਪਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਰਿਸਪੈਕਟਫੁਲ ਹੈ. ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਆਪਣੀ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲਿਟੀ ਹੈ, ਬੱਚੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਓਬਜ਼ਰਵ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਰਿਸਪੈਕਟਫੁਲ ਹੈ. ਦੂਸਰਾ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਓਪਨ ਪੋਸਚਰਸ ਅਡੋਪਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਅਪਰੋਚ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਟੀਚਰ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਸੁਣੇਗਾ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਰਾਈਟ? ਥਰਡਲੀ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੁੱਡ ਬੋਡੀ ਪੋਸਚਰਸ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਕਲਾਸ ਦਾ ਇਨਵਾਇਰਮੈਂਟ ਅਸੀਂ ਐਕਟਿਵ ਰੱਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲਾਈਵਲੀ ਰੱਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. ਜੇ ਅਸੀਂ ਹੀ ਕਲਾਸ 'ਚ ਢਿੱਲੇ ਢਾਲੇ ਰਵਾਂਗੇ ਲਾਈਕ ਦਿਸ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਪੋਸਚਰ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ, ਚਾਹੇ ਅਸੀਂ ਦੁਖੀ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਲਾਸ 'ਚ, ਕੋਈ ਬੱਚੇ ਸ਼ਰਾਰਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਇਨਡਿਸਿਪਲਿਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਾਂ ਥਿੰਗਸ ਲਾਈਕ ਦੈਟ, ਪਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਪੋਸਚਰ ਆਪਣਾ ਅਡੋਪਟ ਕਰ ਲਿਆ, ਇਸ ਪੋਸਚਰ 'ਚ ਅਸੀਂ ਬੈਠ ਕੇ ਜਾਂ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਗਏ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਤਾਂ ਸਮਝ ਜਾਣਗੇ ਕਿ ਟੀਚਰ ਹੁਣ ਫਰਸਟ੍ਰੇਟਿਡ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਕਾਬੂ 'ਚ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ
कुछ कर सकते हैं, होर ज्यादा न्यूसेंस क्रिएट कर सकते हैं. सो दीज आर ऑल लो पावर पोजेस ऑफ टीचर्स. विच आर द हाई पावर पोजेस, सानू केड़े पोस्चर्स अडॉप्ट करने चाहिए क्लास दे विच ताकि असी बच्चियां नू अपनी प्रेजेंस का एहसास दवा सकीए, ताकि बच्चियां ते असी पॉजिटिव इंपैक्ट पा सकीए, बच्चे साड़ी गल सुनन दे लई जिहड़े है एटलीस्ट उहनां दे विच रेडीनेस आवे. सो ये कुछ एग्जाम्पल्स ने जिहड़े तुसी पिक्चर्स दे विच देख रहे हो. हैंड्स अप है, हैड अप है, स्पाइन इरेक्ट है, कुछ गल्लां रेपीटेटिव ने बट आई विल जस्ट स्किप दोस. वेस्ट के उपर हाथ रख रहे हो बट नाल जे स्माइल है, दैन दिस पोस्चर इज ओके, हाई पावर पोस्चर है, ठीक है. और दूसरा जो लास्ट पिक्चर है, हम तुसी सोच रहे होवोगे कि इस च क्रॉस आर्म्स है, राइट, तो ये क्रॉस आर्म्स तो नैगेटिव है, बट तुसी ये देखो कि इस टाइम वो बोल नहीं रहे, ये जिहड़े टीचर ने ये ऑबजर्व कर रहे हैं. ऑबजर्व करन दे टाइम ते इट्स फाइन, क्योंकि तुसी नहीं चाहते, सपोज बच्चा टेस्ट कर रहे हैं, तुसी नहीं चाहते बच्चा थोनों कुछ पूछे, तुसी नहीं चाहते कि बच्चा जिहड़ा है थोनों अप्रोच करे, वो अपने आप करे. सो एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम दिस पोस्चर इज ओपन, पर लैग्स देखो, लैग्स क्रॉस्ड नहीं है, सो ये कंप्लीटली क्लोज पोस्चर नहीं है, ओपननेस है. सो सब तो पहला तो जो असं ईवन एंटर करते हैं क्लास, सानू उस टाइम ही असं मूवमेंट के हाँ, सो मूवमेंट के साडा पोस्चर जिहड़ा है करैक्ट होना चाहिए, स्ट्रेट पोस्चर होना चाहिए. जे असी हाई पावर पोस्चर्स नू प्रैक्टिस करते हैं, रिसर्च बोलती है कि जे असी पहला ही असी कन्फ्यूज्ड हाँ, असी नर्वस हाँ, असी परेशान हाँ, घरों लड़के आए हाँ या एडमिनिस्ट्रेटर्स ने कुछ कहता, असी जिन्हें मर्जी परेशान हुई है, पर असी क्लास दे विच तां कॉन्फिडेंटली एंटर करना है. क्लास दे बच्चों के सामने तो असी अपनी प्रॉब्लम नहीं रख सकते, असी तो उन्होंने पढ़ा जा रहे हैं. सो इफ वी प्रैक्टिस ऑल दीज पोस्चर्स बिफोर हैंड, क्लास एंटर करन तो पहले असी थोड़ा जा कॉन्शियसली इस पर वर्क करिए, तो नैचुरली ही असी उस फीलिंग नू जिहड़ी साडे माइंड दे विच चल रही है, असी ओवरकम कर पावांगे. नैक्सट ये टीचर्स लिए कुछ जरूरी चीज़ा ने, जिहड़ियां कुछ चीज़ा रिपीट होंगे उन्होंने मैं स्किप कर दाँगी, बट ये इंपॉर्टेंट है ये दसन लिए कि टीचर्स वास्ते इंपॉर्टेंट है. सो दैट्स वाई आई हैव इंक्लूडेड दैम इन माई स्लाइड्स. मेनटेन इरैक्ट पोस्चर, जो तुम एड्रैस कर रहे हो क्लास में, सामने हो तो बिल्कुल स्ट्रेट खड़े होना है. सैगिंग पोस्चर, ढिला ढाला पोस्चर बच्चों को डाउट क्रिएट करता है कि तुम कॉन्फिडेंट नहीं हो, थोड़ा मे बी कॉन्टेंट नहीं आता या पढ़ाने इंट्रस्टिड नहीं हो एंड थिंग्स लाइक दैट. और ये ट्रबल मेकरस इनकरेज करेगा कि असी तो होर परेशान करना है टीचर, अच्छ टीचर ठीक नहीं है या टीचर परेशान है, राइट, या टीचर कुछ आंदा नहीं है, उन्होंने ए लगेगा भी ये ढिला ढाला जे खड़े हैं, कॉन्फिडेंट नहीं है, सो ये तंग कर सकते हैं, उन्होंने लिबर्टी मिल जाएगी. अवॉइड हैंड्स इन पॉकेट, ये असं पहला गल कर चुके हैं कि हैंड्स असी जो पॉकेट च पाने तो नैगेटिव जेस्चर है, पर बच्चों के सामने इसका की असर होंगे, बच्चों को भी ये एवं लगता है कि तुम डिफेंसिव हो, क्लोज्ड हो और तुहानू अप्रोच करन दे लई उह जिहड़ा है थोड़ा जिहा कतराणगे. और कम्यूनीकेशन लई बहुत जरूरी है कि तुसीं अपने हैंड्स यूज करो, क्योंकि जेस्चर्स जिहड़े हत्थां नाल असीं जेस्चर्स यूज करदे हां उह साडी कम्यूनीकेशन दा बहुत इंपोर्टेंट पार्ट ने. जे तुसीं पॉकेट्स दे विच हैंड पा के गल कर रहे हो बच्चे दे नाल या कॉन्टेंट डिलीवर कर रहे हो तो वह इन्ना इफेक्टिवली नहीं हो पाएगा. अवॉइड डोमिनेंट पोस्चर्स एक्सेसिवली, कभी कभी किसी ने बच्चे को डांटना है दैन इट्स फाइन, बट जे असी ज़्यादा ही ए वाला पोस्चर अडोप्ट करते हैं नैगेटिव एक्सप्रैशन के नाल अकंपनी जो कर रहे हैं वो पोस्चर तो ये नैगेटिव है, इसनों अडोप्ट नहीं करना चाहिए. हूँ कुछ पिक्चर्स ने जो कि मैं बहुत हरिडली थोड़ा शो कराँगी, जिन्हें असी हूँ तक पोस्चर्स की गल की, ओपन पोस्चर्स जिद फीट के एक एप्रोप्रिएट डिस्टेंस हों, हथ आर्म्स साढ़े खुले लूज होंगे हैं, असी क्रॉस्ड नहीं करने, या पाम्स जिहड़े साडे हथेलियां ने वो जिहड़े खुलियां होनियां चाहीदियां ने, ये सारियां चीज़ां तुसी ये पिक्चर्स दे विच ऑब्जर्व कर सकते हो. सो दैट मीनस दीज पोस्चर्स आर करैक्ट. नैक्सट ये तीनों पिक्चर्स विच भी देखो, हुण तक असी जिहड़ियां गल्लां कीतियां, नो डाउट थर्ड पिक्चर दे विच थोड़ा जिहा बेंच दा डेस्क दा सहारा लिया होया टीचर ने, बट इट्स फाइन, द पोस्चर इज ओपन, राइट. सो ये भी तीनों पोस्चर्स जिहड़े ने एक्सेप्टेबल है फ्रॉम टीचर्स एंड ट्रेनर्स पॉइंट ऑफ व्यू. एक ये पोस्चर बड़ा जरूरी है जी, नो डाउट तुसी सारे वोकेशनल टीचर्स हो, प्रैक्टिकल आस्पेक्ट्स नाल ज़्यादा डील करते हो, बट थियरी भी थोड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट डेफिनेटली होएगी. तो कभी तुसी बोर्ड यूज करना हो गए तो बिल्कुल जिहड़ी है बोर्ड नू कवर करता हुआ पोस्चर जिहड़ा अडोप्ट करना चाहिए है, तो एक थोड़ा जिहा टेढ़ा पोस्चर मतलब बोर्ड तो बोर्ड तो थोड़ा जिहा टिल्टेड पोस्चर होवे ताकि जो तुसी लिख रहे हो थोड़ा हथ नज़र आवे बच्चों नू लिखते हुए, या जे तुसी कुछ बोर्ड तो सिखा रहे हो तो तुसी एक साइड पर खड़े होकर अपना पोस्चर जिहड़ा है वो अज्यूम करना है ताकि बच्चों सब कुछ ईजली नज़र आए, नहीं तो बच्चों फिर की मिल जाता है एक बहाना कि सानू नज़र नहीं आ रहा जी, दिख नहीं रहा जी, स्पैलिंग गलत लिख लिया जी, साडा पूरा नहीं होया, एंड बहुत सारे होर क्लासरूम मैनेजमेंट नाल रिलेटेड प्रॉब्लम्स जिहड़ियां ने आ सकदियां ने जे तुसी बोर्ड पर लिखते हुए अपना सही पोस्चर अडोप्ट
नहीं करते. नाउ लुक एट दिस पिक्चर, व्हाट डू यू फील कि ये गल करते करते इस टाइप का पोस्चर अडॉप्ट करना या इस टाइप का जेस्चर शो करना सही है? नो, यू आर गेटिंग इन टू परसनल स्पेस ऑफ द अदर परसन. तुम अगले बंदे की परसनल स्पेस दे विच एंटर कर रहे हो, विच इज़ रोंग. सो हुणे एक होर गल जिहड़ी है, नवीं गल असी करन जा रहे हैं कि हर इंसान दे आस पास असी कहीए कि कुछ सर्कल्स अज्यूम करने हैं असी. एक तो बिल्कुल इंटीमेट, बिल्कुल ही जिहड़ा तुसी कहो इंटीमेट असी अपनी फैमिली मैंबरस नाल हो सकते हैं, वह इस घेरे दे विच आ सकते हैं, राइट. उस तो बाद जिहड़े फैमिली हैं, फ्रेंड्स हैं, टीचर्स हैं, वो परसनल स्पेस बट एक डिस्टेंस जिहड़ा है वह उसते आने चाहिए हैं. जस्ट एक्सक्यूज मी. सो असी ज़्यादा क्लोज जिहड़ा है किसी बंदे दे कोल, असी कोई भी पोस्चर इदां दा अडोप्ट नहीं करना कि असी बहुत ज़्यादा प्रोफेशनली, आई एम टॉकिंग अबाउट कि असी उसकी परसनल स्पेस दे विच बहुत ज़्यादा एंटर करिए. परसनल स्पेस दे विच भी देखो एक डॉटेड लाइन है और एक डॉटेड तो बाहर है, एक डॉटेड के अंदर है. सो कोशिश करो परसनल स्पेस के जिहड़े डॉटेड लाइन के बाहर असी रहिए. सोशल स्पेस है, दैन थर्ड नंबर पर, दैन पब्लिक स्पेस है. पब्लिक जी है वो दूरों दूरों असी डील करते हैं. नाउ की ध्यान रखना है, असी क्लासरूम मैनेजमेंट कुछ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि टीचर्स लिए सजेशन देंगे ने कि जिहड़े टफ स्टूडेंट्स हैं, टफ टू हैंडल या ज़्यादा ट्रबल मेकर जिहड़े ने, सानू उन्हां दे ज़्यादा क्लोज बैठना या खड़ना चाहिए. उन्होंने अपने नेड़े बिठाओ. असी भी की करते हैं, जिहड़े ज़्यादा ट्रबल मेकरस होंगे असी कहने आ जाओ फस्ट बेंच से बैठो आके, है ना, सब तो अगे आके बैठो. क्यों? साड़ी नज़र च रहोगे, साडे जिन्ना क्लोज रहोगे तुसी उन्ना ही बदतमीजी या कोई इनडिसिप्लिन कट करोगे. सो क्लासरूम मैनेजमेंट जिहड़े एक्सपर्ट्स ने वो कहंदे ने, बट किसी बच्चे की परसनल स्पेस दे विच एंटर करना गलत है उसकी परमिशन के बिना, क्योंकि ये डिसरिस्पैक्ट शो करेगा उस बच्चे लिए, डोमीनेंस शो करेगा, ये शो करेगा कि तुसी डोमीनेट कर रहे हो उसनों, है ना, ज़्यादा रोब दिखा रहे हो अपना, और अनकंफर्टेबल फील कर सकता बच्चा. सो बच्चों को उन्हां दी परसनल स्पेस अलाउ करनी चाहिए है, चाहे तुसी क्लास च हो, चाहे तुसी लैब च हो, चाहे कितने भी हो. नाउ लुक एट दिस, हुण कुछ एक डिस्टेंस मेनटेन करके जिहड़ा है टीचर्स इंटरैक्ट कर रहे हैं. सो बोथ आर करैक्ट, राइट. ये दोनों पिक्चर्स के असी बच्चे की ज़्यादा परसनल स्पेस के टीचर्स एंटर नहीं कर रहे. नाउ दिस टीचर ये कंप्यूटर दे देखो कुछ दस रही है, बट बच्चा जिहड़ा कंफर्टेबली बैठा है, उसनों कोई डिसकंफर्ट फील नहीं हो रहा. फोर्थ पिक्चर दे विच भी देखो बॉडी पोस्चर इस टाइप का ऑप्ट किया होया है कि बच्चों की परसनल स्पेस दे विच ज़्यादा ये टीचर नहीं है. सो दिस इज ऑलसो राइट. सो कंक्लूजन की है कि जदों असी कोई भी बॉडी पोस्चर असी अज्यूम करना है तो असी की देखना है, एक साडे बॉडी पोस्चर दे विच कॉन्फिडेंस होवे, नॉन डिफेंसिव होवे, इदां ना लगे कि असी अपने आप नूं डिफेंड कर रहे हैं, जिहड़े कि क्लोज्ड पोस्चर्स दे विच असी गल कीती, आर्म्स क्रॉस, लैगस क्रॉसड एंड थिंग्स लाइक दैट. डिसइंट्रस्टिड ना शो होइए कि असी इंट्रस्टिड नहीं लग रहे, साडी बॉडी लैंग्वेज, साडा बॉडी पोस्चर इदां दा ना होवे कि दूसरे नूं ये सिग्नल मिले कि असी इंट्रस्टिड नहीं हाँ तुहानूं सुनन च या तुहाडे नाल गल करन च. अप्रोचेबल होवे, लोग फ्री फील करन सानूं अप्रोच करना, डोमीनेंस ना लगे कि इदां ना लगे कि असी डोमीनेट कर रहे हैं दूजे नूं. और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, बिल्कुल भी किसी की परसनल स्पेस दे विच एंटर ज़्यादा नहीं करना until and unless it is allowed. नैक्सट हुण असी जिहड़ी गल करांगे, लास्ट एंड द थर्ड पार्ट ऑफ माई प्रेजेंटेशन, दैट डील्स विद पर्सनैलिटी डिवेलपमेंट. पर्सनैलिटी डिवेलपमेंट दो टर्म्स नूं जुड़ के बनिया है, एक पर्सनैलिटी और एक डिवेलपमेंट. लैट्स टॉक अबाउट पर्सनैलिटी फर्स्ट. What do you think personality is? जो असी personality term सुनते हैं कि आंदा साडे माइंड च, मैक्सीम लोग personality नू आउटर लुक के नाल जज करते हैं, बंदा किवें दा दिखता है, उहदी ड्रैसअप, उहदी लुक्स. बट माई डियर फ्रेंड्स, दिस इज नॉट ऑल, क्योंकि तुसी किसे भी बंदे दी आउटर लुक्स नू देख के उसकी नेचर, उसके स्किल्स, उसकी उसके कैरेक्टरिस्टिक्स या उसकी अच्छाइयाँ किसी चीज़ का अंदाजा नहीं लगा सकते. कैन यू जज अ बुक बाय इट्स कवर? सिर्फ कवर अच्छा होवे, बुक के अंदर कॉन्टेंट कुछ ना हो, सानू ज्ञान देगी? नो. सिमिलरली सिर्फ जिहड़ी साडा पहरावा है, जिहड़ी साडी लुक्स है, उसनू आपां किद्दां मेनटेन करके चलते हैं, ये साडी सिर्फ पर्सनैलिटी नू एक्सप्रैस करन दा एक जरिया है, पर ये कंप्लीट पर्सनैलिटी नहीं है. सो पर्सनैलिटी की है, हर बंदे दे विच अपनी कुछ गुण, अपने कुछ क्वालिटीज़, अपने कुछ करैक्टरिस्टिक्स होंगे हैं जिहड़ा उसनों दूसरे इंडिविजुअल्स तो अलग बनाता है. इसलिए हर एक की पर्सनैलिटी दूसरे तो अलग होंगी है, हर एक का बिहेवियर दूसरे तो अलग होंगे. सो पर्सनैलिटी के आता है
ਸਾਡਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਅਸੀਂ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਬਿਹੇਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਐਟੀਟਿਊਡਸ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ, ਦੂਸਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਸਾਡਾ ਕੀ ਰਵੱਈਆ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਬਿਲੀਵਸ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਮਾਨਤਾਵਾਂ ਕੀ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ, ਪਲੱਸ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਪ੍ਰੈਕਟਾਈਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਹੜੀਆਂ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਮ ਟੋਟਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਦੋ ਲਾਈਨਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈ ਕੋਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗੀ। ਕੌਣ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਕਾਬਿਲ ਹੈ, ਕੌਣ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਪੂਰਾ ਹੈ, ਕੌਣ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਕਾਬਿਲ ਹੈ, ਕੌਣ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਪੂਰਾ ਹੈ, ਹਰ ਸ਼ਖਸ ਕਹੀਂ ਨਾ ਕਹੀਂ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰ ਤੋਂ ਅਧੂਰਾ ਹੈ। ਰਾਈਟ, ਸੋ ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਹਰ ਇਨਸਾਨ ਪਰਫੈਕਟ ਹੈ, ਸਾਡੇ 'ਚੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਪਰਫੈਕਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕਮੀ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਲੈਕਿੰਗ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਜੇ ਕੋਈ ਇਨਸਾਨ ਇਹ ਕਹੇ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਰਫੈਕਟ ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਪਰਫੈਕਟ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਭੁਲੇਖੇ 'ਚ। ਐਵਰੀਬਡੀ ਨੀਡਸ ਟੂ ਇੰਪਰੂਵ। ਸੋ ਵਟ ਇਜ਼ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ? ਬੇਸਿਕਲੀ ਅਸੀਂ ਜੋ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਗੁਣ ਨੇ, ਸਾਡਾ ਜੋ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਇਨਰ ਸੈਲਫ ਅਤੇ ਸਾਡੀ ਆਊਟਰ ਸੈਲਫ ਦੋਨਾਂ 'ਤੇ ਵਰਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰੋਂ, ਸਾਡੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਗੁਣ ਹੈ, ਬਟ ਮੈਂ ਐਕਸਟਰਨਲ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਆਪਣੀ ਇੱਦਾਂ ਮੇਨਟੇਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਜਾਂ ਐਜ਼ ਟੀਚਰ ਮੇਰੇ 'ਚ ਕੰਟੈਂਟ ਕਲੈਰਿਟੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੀ ਹਾਂ, ਬਟ ਮੇਰੀ ਡਰੈਸਅਪ ਐਪਰੋਪ੍ਰੀਏਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਉਸ ਸਿਨੈਰੀਓ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗਾ। ਰਾਈਟ, ਸੋ ਦੋਨਾਂ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵਰਕ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਪੋਲਿਸ਼ ਆਰ ਇਨਰ ਸੈਲਫ ਐਜ਼ ਵੈਲ ਐਜ਼ ਆਊਟਰ ਸੈਲਫ। ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਦੀ ਬਰਥ ਤੋਂ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਏਜ ਕਿ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਜੀ ਇੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਹੋ ਗਈ, ਮੈਂ 40 ਦੀ ਹੋ ਗਈ, ਮੈਂ 50 ਦੀ ਹੋ ਗਈ, ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਕੀ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋਣੀ ਹੈ? ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਏਜ ਫੋਰ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ, ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਲਾਈਫ ਲੋਂਗ ਪ੍ਰੋਸੈਸ, ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਲਾਈਫ ਲੋਂਗ ਪ੍ਰੋਸੈਸ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਨੂੰ ਹੋਰ ਬੈਟਰ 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 ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਔਰ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਬੈਟਰ ਪਰਸਨਲ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਲਾਈਫ ਵੱਲ ਮੂਵ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦਾ ਟੀਚਰਸ ਲਈ ਕੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ ਟੀਚਰਸ ਲਈ? ਕਿਉਂਕਿ ਟੀਚਰਸ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਸਿਸਟਮ ਦਾ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਹਿਮ ਹਿੱਸਾ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਟੀਚਰਸ, ਸਾਰੇ ਟ੍ਰੇਨਰਸ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਬ੍ਰਾਂਡ ਅੰਬੈਸਡਰਸ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਬੇਸਿਕਲੀ। ਨੋਰਮਲੀ ਕੀ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਕਈ ਸਕੂਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛਾ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸਭ ਕੁਛ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਪਰ ਜੇ ਟੀਚਰਸ ਅੱਛੇ ਨਾ ਹੋਣ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਕਿ ਵੈਸੇ ਸਕੂਲ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਪਰ ਟੀਚਰ ਅੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਰਾਈਟ, ਮੇ ਬੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਰਡ ਸਕਿੱਲਸ ਅੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਲੱਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੇ ਸੋਫਟ ਸਕਿੱਲ ਅੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹੋਣ, ਬਟ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰੈਪੋ ਅੱਛੀ ਅਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇੰਸਪਾਇਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਲੋਜ਼ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੈਪੋ ਅਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਟੀਚਰ ਅੱਛੇ ਕਿੱਥੇ ਉਹ ਦੇਖੋ। ਵਾਏ? ਬਿਕੋਜ਼ ਟੀਚਰਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਉਸ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਨੂੰ ਰਿਪ੍ਰਜੈਂਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਸੋ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ। ਅਤੇ ਜੇ ਇੰਪ੍ਰੈਸਿਵ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀਜ਼ ਹੋਣਗੀਆਂ ਟੀਚਰਸ ਦੀਆਂ, ਟ੍ਰੇਨਰਸ ਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਨਫੀਡੈਂਸ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅੱਛੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪੜ੍ਹਨ ਲਈ, ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਲੈਣ ਲਈ ਭੇਜ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਟੀਚਰਸ ਦਾ ਬਹੁਤ ਅਹਿਮ ਰੋਲ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਗਰੋਥ ਐਂਡ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਨਾਓ ਵੀਲ ਟੋਕ ਅਬਾਊਟ ਦ ਫਸਟ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਥਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਸਕਿੱਲਸ। ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਸਕਿੱਲਸ ਅੱਛੇ ਹੋਣਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਸਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਦੋ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲਸ ਜਾਂ ਦੋ ਤੋਂ ਵੱਧ ਇੰਡੀਵਿਜੁਅਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਖਰਾਬ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਵਾਏ? ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਜਿਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਔਰ ਜੋ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਪਾਉਂਦੇ। ਸਿਮੀਲਰਲੀ ਵਿਦ ਸਟੂਡੈਂਟਸ, ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਸਕਿੱਲਸ ਕਿਉਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ? ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਕੰਟੈਂਟ ਮਾਸਟਰੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀਜ਼ ਪਤਾ ਹੈ, ਬਟ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਹੀ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਨਵੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ, ਰੂਡ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ, ਪੋਲਾਈਟਨੈਸ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਰਾਈਟ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੌਲੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਵੋਇਸ ਮੋਡਿਊਲੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕੋ ਟੋਨ 'ਤੇ, ਫਲੈਟ ਟੋਨ 'ਤੇ ਪੜ੍ਹਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਬੱਚੇ ਬੋਰ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਸਕਿੱਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਇੰਪਰੂਵ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਸਪੀਕ ਕੋਨਫੀਡੈਂਟਲੀ, ਵੀ ਮਸਟ ਆਲਵੇਜ਼ ਸਪੀਕ ਕੋਨਫੀਡੈਂਟਲੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਬੱਚੇ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਅਥੋਰਿਟੀਜ਼ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਵੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਪਰਸਨ। ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਸਕਿੱਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੋਨਫੀਡੈਂਟਲੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਅਤੇ ਸਹੀ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀ ਚੋਣ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚ ਕੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਅਸੀਂ ਇਨਐਪਰੋਪ੍ਰੀਏਟ ਵਰਡਸ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਚੂਜ਼ ਕਰ ਲਈਏ, ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਦਾ ਗਲਤ ਮਤਲਬ ਜਾਂ
गलत मतलब नहीं तो एटलीस्ट उसको नेगेटिवली परसीव किया जा सकता है। हो सकता है मैं कोई चीज बड़ी पोलाइटली बोलनी होगी पर शब्द मेरे ऐसे आ गए जेडे रूड टर्म टोन शो कर रहे हैं तो वो गलत हो जाएगा। सो कम्युनिकेशन स्किल्स दे विच एक होर इंपॉर्टेंट चीज आती है मेनटेनिंग प्रॉपर आई कॉन्टैक्ट। जब तक थोड़ा आई कॉन्टैक्ट प्रॉपर नहीं होएगा थोड़ी कम्युनिकेशन सही नहीं हो सकती। सो इट इज़ ऑलवेज एडवाइजेबल कि जिहड़े टीचर्स ने वो क्लास दे विच मैक्सिमम बच्चों के नाल आई कॉन्टैक्ट करन। कई बार की होंगे टीचर्स की आदत होंगी है किसी एक या दो होशियार बच्चे उन्हां वाल देख के या जिहड़े बच्चे जवाब देंदे आ असीं उन्हां वाल ही देख के पढ़ाई जांदे आ विच इज़ नॉट राइट। इहदा मतलब बाकी बच्चे निगलैक्टिड फील करते हैं वो फील करते हैं कि असीं इस कॉन्वर्सेशन का पार्ट नहीं हाँ कि असीं इस क्लास का पार्ट नहीं हाँ। सो सारे ही बच्चों के वल सानूं मूव करके उन्होंने नाल आई कॉन्टैक्ट मैक्सिमम बच्चों के नाल करना चाहिए है एज टीचर्स एज ट्रेनर्स। एंड कम्युनिकेशन स्किल्स असी पहले ही गल की असी वर्बल कम्युनिकेशन के नाल नॉन वर्बल कम्युनिकेशन की भी जी है वो वाल भी ध्यान देना है कि कई बार इदा होंगे कि असी बोल कुछ रहे होंगे तो साड़ी बॉडी लैंग्वेज कुछ होर कह रही होंगी है। तुम भी किसी ने कहा होना यार बोल तो तू कुछ होर रहे हैं पर तेरे चेहरे के हाव भाव कुछ होर कह रहे हैं राइट साथ नहीं दिंदी बॉडी लैंग्वेज। सो कोशिश एक कॉन्शियस एफर्ट्स करने हैं कि असी जो कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो साड़ी बॉडी लैंग्वेज जी है एप्रोप्रिएट हो। नैक्सट कम्युनिकेशन दे विच एक होर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है असी की करते हैं असी बोलन की ज़्यादा कोशिश करते हैं असी कोशिश करते हैं सामने वाले की गल कट के विच अपनी गल कर लीए या सामने वाला कदों अपनी गल खत्म करे तो मैं बोला। सो साड़ी अक्सर साड़ी इंटेंशन की हो जाती है अनकॉन्शियसली असी दूसरे की गल नू अंडरस्टैंड करन दी बजाए अंडरस्टैंडिंग मोटिव नाल सुनन दी बजाए असी इसलिए सुनते हैं कि हुण मैं रिप्लाई की देना मैं इहदा जवाब की देना ये मोटिव हो जाता साडा जबकि सानू दूसरे की गल नू अंडरस्टैंड करन वल जिहड़ा है साडा ज़्यादा ध्यान होना चाहिए। सो वी मस्ट ऑलवेज बी गुड लिसनर और ता ही असी जिहड़ी है दूसरों के परसनैलिटी जिहड़ी है दूसरे सानू लाइक करनगे और जदों असी गल कर जदों दूसरा गल कर रहे हैं उस वल पूरा ध्यान और पूरे इंट्रस्ट के नाल असी सुनना है। और ये देखो बॉडी पोस्चर भी तुसी चेक करो जे नाल दी नाल असी जिहड़ी पहला गल की है वो बिल्कुल सपोर्ट कर रहे हैं कि लड़की जिहड़ी है वो बहुत ध्यान नाल इस जेंटलमैन की गल सुन रही है। एंड आई कॉन्टैक्ट की गल असी पहले ही कर चुके हैं वी मस्ट मेनटेन प्रॉपर आई कॉन्टैक्ट आले दुआले की हो रहा है सानू जदों कोई साडे नाल गल कर रहा है तो असी डिस्ट्रैक्ट ना होइए कि कोई साडे नाल गल कर रहा है तो इधर की हो रहा है तो उधर की हो रहा है असी इन्हां चीज़ों वाल बिल्कुल उस टाइम ध्यान ना देइए जदों कोई सानू अपनी गल दस रहा है। दैन परसनैलिटी डिवेलपमेंट का बहुत अहम एक जिहड़ा पॉइंट है कि यू मस्ट ऑलवेज फील कॉन्फिडेंट। कॉन्फिडेंस कदों आएगा जदों सानू ये पता लगेगा असी कौन हाँ साडे च की क्वालिटीज़ ने ते असी जो कर रहे हैं अच्छा सोच के ठीक कर रहे हैं तो असी जिहड़ा है अपनी परसनैलिटी नू इंप्रूव कर पावांगे। असी डिक्शनरी चो ये वर्ड कट देना है कि मैं नहीं कर सकता आई कांट नू असी आई कैन डू इट ते लैके आना राइट। सो असी की करना है अपने डर अपने अपने प्रति जिहड़े साडे डाउट्स ने मैं ये कर सकदा ये नहीं कर सकदा या मैं ये पहले कदी नहीं किया मैं कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा ये चीज़ा छड के जस्ट फील कॉन्फिडेंट दैट यस आई कैन डू इट। एंड ये एक स्ट्रैटेजी भी है कि तुसी दूसरों की मोटिवेशनल स्टोरीज पढ़ो मोटिवेशनल कोट्स पढ़ो अब वट्सएप पर देखो तुसी किन्ने मोटिवेशनल कोट्स रोज़ आते हैं तो पढ़ के सानू अच्छा फील हुंदा ना मोटिवेशनल कोट्स तो नैगेटिव पढ़ांगे तो असी साडा जिहड़ा बेंट ऑफ माइंड है उमेदा ही हो जाएगा या दूसरे जिहड़े सक्सैसफुल लोग ने जे असी उन्हां दी स्टोरीज पढ़ते हैं तो भी सानू कॉन्फिडेंस आता है ये बंदा कर सकदा तो मैं क्यों नहीं मैं भी करना राइट। सो दिस इज अगेन अ स्टैप टूवर्ड्स परसनैलिटी डिवेलपमेंट। एक होर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है सी फील कॉन्फिडेंट दे विच गल की कि सानू पता होना चाहिए हु यू आर। सो इट्स फर्स्ट स्टेप इज टू नो योर सेल्फ सानू अपनी स्ट्रेंथ्स अपनी वीकनेसेस असी की हाँ सानू पता होना चाहिए एंड वी मस्ट बी आर सेल्फ असी जो हाँ सानू ओरिजिनैलिटी जिहड़ी है रखनी चाहिए हमेशा क्योंकि सारे की अपनी परसनैलिटी है हर कोई यूनीक है असी दूजियां दे नाल कंपैरिजन दे चक्कर च अपनी परसनैलिटी खत्म नहीं करनी राइट। सो एरिस्टोटल का बहुत अच्छा कोट है नोइंग योर सैल्फ इज द बिगनिंग ऑफ ऑल विजडम असी अपने आप को जान लिया तो असी जी है बुद्धिमत्ता वाल जरा है असी अपना स्टैप जरा है फॉरवर्ड करते हैं। सो असी अपनी क्वालिटीज़ नू ट्रेट्स नू एनालाइज करना है अपनी गलतियां नू एक्सैप्ट करना है जे असी एक्सैप्ट ही नहीं करांगे कि मेरे च कोई कमी है तो इंप्रूवमेंट का तो सवाल ही पैदा नहीं होगा राइट। सो असी इंस्पीरेशन ले सकते हैं दूसरों तो दूसरों नू देख के असी इंस्पायरिंग स्टोरीज पढ़ के पर असी जे ये कहिए कि मैं हूबहू सेम कॉपी करनी है तो वह नहीं क्योंकि ओरिजिनल की कीमत तो हमेशा
कॉपी नालों वध ही रहेगी. सो यू नीड टू बी बेस्ट वर्जन ऑफ योर सेल्फ. मैं अज जो हाँ मेरा अपने नाल कॉम्पीटिशन है, मैं कल इस तो बैटर होना है. जे असी दूसरों के नाल कॉम्पीटिशन करेंगे, एक बहुत अच्छा कोट मैंने होर याद आ रहा है, इफ वी फील कॉम्पीटिशन विद अदरस वी बिकम बिटर. क्योंकि जो असं उस लैवल तक नहीं पहुँच पावे, साढ़े नैगेटिव इमोशन आएंगे, असी कुड़त्तन वाल जावे, सानू लगेगा नहीं असं अचीव नहीं कर पा रहे. बट इफ वी आर इन कॉम्पीटिशन विद आर सेल्वस दैन वी बिकम बैटर. सो सानू ये ध्यान रखना चाहिए कि असी अपने आप तो बैटर किमें बनना है. ये की जरूरी है, वी मस्ट मीट न्यू पीपल. वाई कहने ना, वह तो यार खूह का डड्डू जहा ही है, मतलब ना किसी मिलता है ना कि कोई एक्सप्लोर करता है चीज़ों, तो वो की होंगे थोड़ा कॉन्फिडेंस भी इनक्रीज नहीं होंगे. तुम सिर्फ उस जगह पर अपने कॉन्फिडेंस जोड़ा है जाहिर कर पाते हो. जो तुम कितने होर जाने हो तो यू फील लैक ऑफ कॉन्फिडेंस. क्यों? क्योंकि लोगों के नाल मिलन जुलन जो तुम जो है पहला अवॉइड किया, तो एकदम जो मिलते हो यू डोंट यू नो फील कि मैं गल की करा, है ना, ये नाल मैं की कॉन्वर्सेशन स्टार्ट करा. सो वट इज़ इंपॉर्टेंट कि यू स्टार्ट मीटिंग न्यू पीपल. ये थोड़ा जो मैंटल होराइजन है, थोड़ा विस्तार, मानसिकता का विस्तार होंदा है. तुसी लोगों के लाइफ स्टाइल सीखते हो, दूसरे तो दूसरे का कल्चर सीखते हो, थोड़ा नॉलेज मिलती है, और यह सारा कुछ जो थोड़ी पर्सनैलिटी पर जो है अच्छा प्रभाव पाता है. सो वी मस्ट मीट न्यू पीपल. अवॉइड नहीं करना चाहिए कि यार उन्होंने मिलना पेगा, यार इन्हें लोगों के सामने जाना पेगा. इट्स ओके, थोड़ी पर्सनैलिटी डिवेलप होगी. दैन वर्क ऑन योर बॉडी लैंग्वेज. आई वोंट स्पेंड मच ऑफ टाइम ऑन दिस. असं इस बारे काफ़ी गल कर चुके हैं कि नॉन वर्बल सिग्नल्स है पर्सनैलिटी डिवेलपमेंट के लिए. गल तो आ रही है क्योंकि साड़ी कम्यूनीकेशन स्किल्स के, क्योंकि नॉन वर्बल कम्यूनीकेशन हो रही है. बट असी जो पर्सनैलिटी डिवेलप करनी है तो सू बॉडी लैंगुएज कॉन्शियस एफर्ट्स करने पैणगे. जिमें मैं पहला बॉडी पोस्चर्स के दसिया कि जे तुसी कॉन्फिडेंट नहीं भी फील करते तो तुसी पोस्चर्स सही अडोप्ट करो, तुसी कॉन्फिडेंट फील करोगे. या चार बंदे बैठे हो तो तुसी इदा का नैगेटिव बॉडी पोस्चर ना अडोप्ट करो कि अगला बंदा उठ के चला जाए. यदा मतलब तुहाडे इंटरपर्सनल स्किल्स फिर अच्छे नहीं होंगे, लोंग रन में तुसी सक्सैसफुल नहीं होवोगे अपने रिलेशनशिप अपनी जॉब के. राइट, सो असी किस तरीके नाल बैठते हैं, उठते हैं, चलते हैं, खाते पीते हैं, यह सारा साडे बॉडी लैंग्वेज का पार्ट है. और इसनों जे असी कॉन्शियसली इस पर वर्क करांगे तो साडी पर्सनैलिटी डेफिनेटली बैटर होएगी. नैक्सट इज चैक योर अटायर, थोड़ी ड्रैसअप, वेरी इंपॉर्टेंट. जगह के हिसाब नाल सानू हमेशा ड्रैसअप होना चाहिए है. जे कोई फॉर्मल गैदरिंग है, फॉर्मल ड्रैसअप. जे कोई कैजुअल फ्रेंड्स के नाल असी मिलन जा रहे हैं, बच्चों के नाल घूमन जा रहे हैं, अनदर थिंग क्लासरूम के अलग होंगे, असं बच्चों ट्रिप पर जाने, साड़ी ड्रैसअप चेंज हो सकती है. और ये ड्रैसअप टीचर्स की ड्रैसअप से तो बहुत ज़्यादा ही डिबेट्स होंगे हैं कि पाना चाहिए कि नहीं, क्योंकि डिसेंट ड्रैसअप जी है वो ही अच्छी लगती है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन. बट जो असं कारपोरेट सैक्टर की गल करिए दूसरे टाइप की ड्रैसिज जे इंपॉर्टेंस देंगे हैं. सो हर एक प्रोफेशन का अपना एक ड्रैस कोड है, एक पैटर्न है जिसके अकॉर्डिंग सानू ड्रैसअप होना चाहिए. सो एक ड्रैसअप होने दे विच एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इट इज़ नॉट दैट कि तुसी कुछ भी पा लो. यू मस्ट टेक केयर ऑफ योर बॉडी टाइप. तुसी हैवी हो, पतले हो, है ना, थोड़ी हाइट किवें दी है, थोड़ी फिजीक किवें दी है, उस अकॉर्डिंग जी ड्रैसअप है वह ही पाई अच्छी लगती है, तो थोड़ी पर्सनैलिटी एक्सटरनल पर्सनैलिटी जी है वह दूसरे नूं वधिया लगेगी. तो सराउंडिंग्स के अकॉर्डिंग हमेशा अपनी ड्रैसअप पाओ. नैक्सट इज़ रीड मोर ऑफन एंड डिवेलप न्यू इंट्रस्ट, वेरी इंपॉर्टेंट. जे असी सिर्फ उही किताबा पढ़ी जाइए जिड़ियाँ असी हमेशा पढ़िया ने, या पढ़ना छड़ दिए, राइट, या जेडे मेरे इंट्रस्ट है, मैं एक दो इंट्रस्ट है मेरे बस, मैं उही परस्यू कर रही हाँ, तो मेरी फर्दर पर्सनैलिटी हो सकता मेरी पर्सनैलिटी अच्छी हो गई. पर जे मैं होर बैटर अपने आप को करना है, होर बैटर पर्सनैलिटी करनी है, तो हो सकता ना हो पाए. क्यों? क्योंकि अपनी पर्सनैलिटी डिवेलपमेंटली ये जरूरी है कि असी ज़्यादा तो ज़्यादा पढ़िए, राइट, ज़्यादा तो ज़्यादा नवे इंट्रस्ट क्रिएट करिए, डिफरेंट एक्टिविटीज़ दे विच अपने आप को इनवॉल्व करिए. क्योंकि फिर की होएगा, तुसी देखा होएगा जिहड़े लोग बहुत बुक्स रीड करते हैं, बहुत न्यूज़पेपर्स पढ़ते हैं, दूसरों के नाल यू नो मिलते हैं, न्यू इंट्रस्ट अलग अलग इंट्रस्ट दे विच वो परस्यू करते हैं, तो वो लोग तुहानू लगता नहीं कि उन्होंने ज़्यादा नॉलेज होंगी है, उन्होंने को गल्लां करन नू बहुत होंदियां ने, वैल इनफॉर्म्ड फील करते हैं, राइट, किसी बंदे नू न्यू बंदे नू मिलणगे वो झट कोई ना कोई इंट्रस्टिंग कॉन्वर्सेशन जिहड़ी आ वो स्टार्ट कर लेंदे आ, कदी किसी चीज़ की गल, कदी किसी चीज़ की गल. कहंदे ना वी यार उस बंदे कोल तां हर गल का जवाब है, या उहदे नाल गल करके देखो उहनूं हर चीज़ की नॉलेज है. सो असीं इंप्रैस होंदे आ दूसरियां नूं इदां दे जिहड़े गल्लां करदे देख के, दूसरियां दी पर्सनैलिटी तो, ते असीं क्यों नहीं कर सकते.
So we must read more and develop new interest. Very important thing for everyone's personality. Have an opinion. ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਕਈ ਲੋਕ ਜੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੋ, ਜੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਬੰਦਾ ਆ ਜਾਏਗਾ ਕਹਿ ਦੇਗਾ ਜੀ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੋ, ਆਪਣੀ ਕੋਈ ਓਪੀਨੀਅਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ. ਦੈਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਰਾਈਟ. ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੁਛ ਸੋਚ ਹੋਏਗੀ, ਉਸਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਹੋਏਗੀ. ਸੋ ਯੂ ਮਸਟ ਹੈਵ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਚਾਰ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਕਨਵੇ ਕਰ ਸਕੋ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਸੋਚਦੀ ਹਾਂ. ਬਟ ਇਹਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਹੋਰ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟਲੀ ਪ੍ਰਜੈਂਟ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਬਟ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਰਾਏ ਨੂੰ ਡਿਸਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ. ਰਾਈਟ? ਸੋ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਓਪੀਨੀਅਨ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਨਾ, ਬਟ ਆਪਣੀ ਓਪੀਨੀਅਨ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟਲੀ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪ੍ਰਜੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇਹ ਰਾਏ ਹੈ. ਸੋ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ. ਅਨਦਰ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਫੈਕਟਰ ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਐਂਗਰ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ. ਬੜਾ ਹੀ ਨੈਚੁਰਲ ਇਮੋਸ਼ਨ ਹੈ, ਐਰਿਸਟੋਟਲ ਦਾ ਕੋਟ ਹੈ, ਐਨੀਬਡੀ ਕੈਨ ਬਿਕਮ ਐਂਗਰੀ. ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਈਜ਼ੀ, ਰਾਈਟ? ਇਸ ਤੋਂ ਸੌਖਾ ਕੀ ਹੈ? ਗੁੱਸਾ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਸੌਖਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਹੈ ਨਾ? ਬਟ ਟੂ ਬੀ ਐਂਗਰੀ ਵਿਦ ਦ ਰਾਈਟ ਪਰਸਨ ਟੂ ਦ ਰਾਈਟ ਡਿਗਰੀ ਐਟ ਦ ਰਾਈਟ ਟਾਈਮ ਫੋਰ ਦ ਰਾਈਟ ਪਰਪਸ, ਇਹ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ. ਸਹੀ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਸਹੀ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਸਹੀ ਪਰਪਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਗੁੱਸਾ ਹੋ ਰਹੇ ਹੋ ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਬਟ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਗੱਲ ਗੱਲ 'ਤੇ ਗੁੱਸਾ ਆ ਜਾਂਦਾ. ਐਂਡ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦੀਜ਼ ਟੂ ਸਪੈਲਿੰਗਸ. ਐਂਗਰ ਨੋਰਮਲ ਇਮੋਸ਼ਨ ਹੈ, ਬਟ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਲੈਟਰ ਦੂਰ ਹੈ ਡੇਂਜਰ ਤੋਂ. ਸਿਰਫ ਡੀ ਹਟਾ ਦਿਓ ਤਾਂ ਐਂਗਰ ਹੈ ਡੇਂਜਰ 'ਚੋਂ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਕਿੰਨਾ ਕਲੋਜ਼ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁੱਸਾ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਲਈ ਡੇਂਜਰਸ ਹੈ, ਹੈਲਥ ਵਾਈਜ਼ ਵੀ ਔਰ ਸੋਫਟ ਸਕਿੱਲਸ ਦੇ ਪੁਆਇੰਟ ਆਫ ਵਿਊ ਤੋਂ ਵੀ. ਇੱਕ ਜੋਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਗੁੱਸਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ? ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ. ਡਾਕਟਰ ਸ਼ਾਲੂ ਜਿੰਦਲ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਪੁਆਇੰਟ ਆਊਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਸੋਚਣੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਹੈਂਡਲ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਗੁੱਸਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ. ਵਰਬਲੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ. ਸਾਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਣੇ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਟਰਸ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਅੱਛੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ, ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਅਨੋਇਡ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇਨਜਸਟਿਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਬਟ ਅਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ? ਸੋ ਦੇਰ ਆਰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਥਿੰਗਸ. ਐਂਗਰ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕੀ ਹੈ ਬੇਸਿਕਲੀ? ਅਸੀਂ ਗੁੱਸਾ ਸਪਰੈਸ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਆਪਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਗੁੱਸੇ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਓ, ਛੱਡ ਦਿਓ. ਗੁੱਸਾ ਰੱਖੋ, ਬਟ ਉਸਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਬਲਾਸਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਇੱਕਦਮ, ਰਾਈਟ? ਅਤੇ ਉਸਨੂੰ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇਣੀ ਹੈ. ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਦੇਰ ਆਰ ਸਰਟਨ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀਜ਼. ਸੋਰਸਿਸ ਨੂੰ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਰੋ. ਜੇ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਸੋਰਸਿਸ ਨੂੰ ਆਈਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕਰੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਹੜੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ, ਬੰਦੇ ਦੀ ਕਿਹੜੇ ਹਰਕਤ ਦੇਖ ਕੇ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ. ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਪਛਾਣ ਕਰ ਲਓਗੇ ਸੋਰਸਿਸ ਦੀ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਸੋਚ ਪਾਓਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਅਵੋਇਡ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਾ, ਰਾਈਟ? ਅਤੇ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਯੋਰ ਨੀਡਸ. ਗੁੱਸਾ ਅੰਦਰ ਰੱਖਣਾ, ਸਭ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੁੱਸਾ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਅੰਦਰ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਵੋਲਕੈਨਿਕ ਇਰਪਸ਼ਨ ਬਣ ਕੇ ਫਿਰ ਇੱਕਦਮ ਬਲਾਸਟ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ. ਇਟਸ ਬੈਟਰ ਕਿ ਜਿਸ ਜਿਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਜਦੋਂ ਗੁੱਸਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਜਿਸ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਜਿਸ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ 'ਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਸਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰ ਵੇ ਦੇ ਨਾਲ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਕਰੋ ਪੋਲਾਈਟਲੀ ਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਬਈ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਰਾਦਰ ਦੈਨ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕਦਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਗੁੱਸਾ ਆਪਣਾ ਦੂਸਰਿਆਂ 'ਤੇ ਕੱਢ ਦਈਏ. ਗੁੱਸੇ ਦੇ ਕੱਢਣ ਦੇ ਵੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨਸ ਹੈ. ਫਿਜ਼ੀਕਲੀ ਵੀ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਮਾਰਕੁਟਾਈ 'ਤੇ ਆ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਐਬਿਊਜ਼ਿਵ ਲੈਂਗੁਏਜ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. ਸੋ ਰਾਈਟ, ਸੋ ਉਹਨੂੰ ਅਵੋਇਡ ਕਰਨਾ ਹੈ. ਦੈਨ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਐਂਗਰ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੂਸਰਾ ਬੰਦਾ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. ਯੂ ਮਸਟ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਯੋਰ ਰੋਲ ਕਿ ਇੱਕ ਜੇ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਆਈ ਹੈ, ਜੇ ਉਸ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆਇਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਸੀ ਉਸ ਗੁੱਸੇ ਵਾਲੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਤਾਂ ਕੁਛ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਤੁਸੀਂ ਪਰਸੀਵ ਗਲਤ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਨਾ ਪਾਏ ਹੋਵੋ, ਹੈ ਨਾ? ਸੋ ਯੂ ਮਸਟ ਆਲਵੇਜ਼ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ, ਬਟ ਯੂ ਮਸਟ ਐਨਾਲਾਈਜ਼ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ, ਉਸ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਰੋਲ ਸੀਗਾ. ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗੇਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਲ ਸੀ, ਤਾਂ ਨੈਚੁਰਲੀ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਸਨੂੰ ਨੋਰਮਲਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋਗੇ. ਲਾਸਟ ਬਟ ਨਾਟ ਦ ਲੀਸਟ, ਰਿਲੈਕਸੇਸ਼ਨ ਟੈਕਨੀਕ. ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਉਲਟੀ ਗਿਣਤੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਓ, ਪਾਣੀ ਪੀ ਲਓ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ 'ਤੇ, ਜਿਹੜੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਆ ਰਿਹਾ, ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਉੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਓ, ਗੋ ਫਾਰ ਅ ਵਾਕ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਮਾਇੰਡ ਕੂਲ ਡਾਊਨ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਆਓ. ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੀ ਐਂਗਰ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀਜ਼ ਹੈ. ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ ਬੀ ਅ ਲਿਟਲ ਫਨ. ਫਨ ਜਾਂ ਹਿਊਮਰਸ ਨੇਚਰ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਟੀਚਰਸ ਲਈ ਵੀ. ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੜੀ ਟੈਰੀਬਲ, ਬੜੀ ਅਜੀਬ ਜਿਹੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨਸ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਕਲਾਸ 'ਚ, ਟੈਂਸ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨਸ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਬੱਚੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਹਰਕਤ ਕਰਦੇ ਆ, ਬਟ ਟੀਚਰ ਦਾ ਇੱਕ ਲਾਈਟ ਰਿਮਾਰਕ, ਇੱਕ ਹਿਊਮਰਸ ਰਿਮਾਰਕ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸਾਰੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਨੋਰਮਲਾਈਜ਼ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ. ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋਇਆ ਹੋਏਗਾ. ਸੋ ਵਟ ਵੀ ਸ਼ੁੱਡ ਡੂ, ਵੀ ਸ਼ੁੱਡ ਹੈਵ ਸਮ ਐਲੀਮੈਂਟ ਆਫ ਹਿਊਮਰਸ ਨੇਚਰ ਇਨ ਆਰ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ. ਉਹਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ
फनी नहीं हो, हाँ किसी को भी बोरिंग लोग अच्छे नहीं लगते, किसी को ज्यादा सीरियस लोग अच्छे नहीं लगते, जो हमेशा तुसी अपनी क्लास जाके या अपने कोलीग्स दे नाल तुसी हमेशा सीरियस ही रहने हो, हमेशा सीरियस ही गल्लां करते हो, किसी गल ते हंसते नहीं, या कोई तुसी अपनी कोई फनी गल नहीं करते, या सिचुएशन नू हैंडल नहीं करते ह्यूमरसली, तो कोई भी थोड़ी पर्सनैलिटी तो ज्यादा इंप्रेस नहीं हो पाएगा. सो वी हैव टू डिवेलप दिस एलीमेंट इन आर personalities, right? So try to add a little fun. ਜਦੋਂ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੱਸੀ ਦਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਟੁਣਕਾ ਜਿਹਾ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕੋਈ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅੱਛੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਬਣਦੀ ਹੈ. ਲਾਸਟ ਬਟ ਨੋਟ ਦ ਲੀਸਟ, ਬ੍ਰਿੰਗ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਇਨ ਯੋਰ ਆਊਟਲੁੱਕ, ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ. ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਹਰ ਹਨੇਰੀ ਰਾਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਸਵੇਰਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਹਰ ਹਨੇਰੀ ਸੁਰੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਾਨਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਨੂੰ ਦਿਖਦਾ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਅਸੀਂ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਲਾਈਫ ਇੱਕ ਨੈਗੇਟਿਵ ਮਾਇੰਡਸੈਟ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਕਦੇ, ਰਾਈਟ? ਕਿਉਂਕਿ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਐਕਸ਼ਨਸ ਕਰਨ ਲਈ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸੋਚ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ. ਅਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਸੋਚਾਂਗੇ ਸਾਡੇ ਐਕਸ਼ਨਸ 'ਤੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਅਸਰ ਹੁੰਦਾ. ਵਟ ਵੀ ਥਿੰਕ ਵੀ ਬਿਕਮ. ਜੇ ਅਸੀਂ ਨੈਗੇਟਿਵ ਸੋਚਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਨੈਗੇਟਿਵ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਬਣ ਜਾਂਗੇ, ਜੋ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਅਤੇ ਨਾ ਸਾਡੇ ਆਪਣੀ ਹੈਲਥ ਲਈ ਹੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਅੱਛੀ ਹੈ. ਆਪਣੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਆਪਣੇ ਲਈ, ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀ ਲਾਈਫ ਲਈ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਪਰਸਨਲ ਲਾਈਫ ਪਲੱਸ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਲਾਈਫ ਲਈ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਥੋਟਸ ਕਲਟੀਵੇਟ ਕਰੋ ਆਪਣੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਨੂੰ ਇਨਹੈਂਸ ਕਰਨ ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਨਫੀਡੈਂਸ ਵੱਧਦਾ ਹੈ. ਅਤੇ ਵੀ ਮਸਟ ਆਲਵੇਸ ਫਾਈਂਡ ਗੁੱਡ ਥਿੰਗਸ ਇਨ ਆਰ ਯੂ ਨੋ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨਸ. ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਦਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਨੈਗੇਟਿਵਿਟੀ ਲੱਭਣ ਦੀ, ਆਹ ਨਹੀਂ ਠੀਕ, ਆਹ ਨਹੀਂ ਠੀਕ, ਆਹ ਨਹੀਂ ਠੀਕ, ਆਹ ਨਹੀਂ ਠੀਕ. ਬਟ ਵੀ ਸ਼ੁੱਡ ਫੋਕਸ ਔਨ ਦ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸਾਈਡਸ. ਆਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ, ਇਹ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੈ, ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਆਹ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਆ ਗਈ, ਪਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਆਹ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਹੋਈ, ਰਾਈਟ? ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਇਹ COVID-19 ਸਿਨੈਰੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ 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 ਨੈਗੇਟਿਵ ਆਸਪੈਕਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਭ ਦੇ ਦੇਖਣ 'ਚ ਆਏ. ਇਕੋਨਮੀ ਡਾਊਨ ਹੋ ਗਈ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜੋਬਸ ਚਲੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਹੋਈ ਸੀ? ਵਾਤਾਵਰਨ ਇੰਨਾ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡਾ, ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਇੰਨਾ ਕੰਟਰੋਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਰਾਈਟ? ਅਸੀਂ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਸਿੱਖ ਗਏ ਇੱਕਦਮ. ਸਟਾਰਟਿੰਗ 'ਚ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਆਈਆਂ ਜਦੋਂ ਔਨਲਾਈਨ ਟੀਚਰਸ ਨੇ ਲੈਕਚਰਸ ਲੈਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ. ਓ ਹੋ ਹੋ, ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਕਦਮ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰੀਏ, ਬਟ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅੱਛੀ ਚੀਜ਼ ਕੀ ਹੋਈ? ਵੀ ਹੈਵ ਲਰਨ ਸੋ ਮੱਚ, ਰਾਈਟ? ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਇੰਪਰੂਵ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਕੋਨਫੀਡੈਂਸ ਆਇਆ ਹੋਏਗਾ? ਔਨਲਾਈਨ ਲੈਕਚਰਸ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਪਹਿਲੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੋਏਗਾ, ਦੂਸਰੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੋਏਗਾ, ਹੁਣ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਪਰਫੈਕਟ ਹੋ ਗਏ ਹੋਵੋਗੇ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਆਲਵੇਜ਼ ਯੂ ਨੋ ਅ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸਾਈਡ ਇਨ ਐਵਰੀ ਨੈਗੇਟਿਵ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ. ਸੋ ਦਿਸ ਵਾਸ ਆਲ ਫਰੋਮ ਮਾਈ ਸਾਈਡ. ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਆਲ ਦਾ ਪਾਰਟੀਸੀਪੈਂਟਸ. ਆਈ ਹੋਪ ਆਈ ਹੈਵ ਨੋਟ ਬੋਰਡ ਯੂ ਮੱਚ. ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੈ ਲਿਆ, ਬਟ ਆਈ ਹੋਪ ਦੇਰ ਵਾਸ ਸਮਥਿੰਗ ਆਈ ਕੁਡ ਯੂ ਨੋ ਰਿਲੇਟ ਟੂ ਯੂ ਪੀਪਲ. ਐਂਡ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਦਾ ਰੈਫਰੈਂਸਿਸ ਵਿਚ ਆਈ ਕੰਸਲਟਿਡ ਫੋਰ ਦਿਸ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ. ਸੋ ਇਟਸ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੂ ਐਕਨੋਲੇਜ ਆਲ ਦੀਜ਼. ਸੋ ਵਿਦ ਦਿਸ ਆਈ ਫਿਨਿਸ਼ ਮਾਈ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ. Yes, over to you, Dr. Vishal. This is all from my side. Yeah, thank you, Dr. Manjinder. It was really very informative and really marvelous talk. And thank you so much, sir. I was on YouTube as well, so all was praising and they are saying that it's really knowledgeable lecture. Thank you so much. I'm honored. Privilege. Thank you. You have engaged, I'll say that all the participants, and they are still watching. So, thank you, sir. Thank you so much. And thank you all the participants for being patient listeners. Thank you. Yeah, ma'am is also, you can see that she is also still, she is attending. So it means it proves that your lecture is really interesting and gained a lot. So thank you so much, sir. Ma'am, anything from your side, please? Hello? Yes, sir. Yes, ma'am. Ma'am, it was a very informative lecture. I really enjoyed and went through the whole lecture despite my other commitments, but I really liked and appreciate your lecture. Thank you so much, ma'am. Thank you. So, ma'am, I should say that today women empowerment is there. ma'am is also there. Yes, definitely. Okay, and you both are the speakers there. You are the, you know, female members over here. So it's really a game show of all the women. So I congratulate you all, and we will conclude. So, ma'am, there is a permission to conclude today's session. So we will meet tomorrow. Yes, sir. Thank you, sir. Thanks for the opportunity. Yeah. Okay, ma'am. Thank you very much. All the participants. Thank you so much. Thank you for listening carefully and patiently. So we request you all that you should fill your feedback form immediately, because that is your attendance of your session as well.
So very less people has filled the feedback form for the first session. So both for both the sessions, you have to fill the feedback form separately. So this is very, very compulsory. Thank you very much and good day. So now we are concluding and closing the session for the day. Thank you very much.